ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੀ ਮਜਬਾਣੀ ਖਾਤਰ ਲਹੂ ਦਿਲੇ ਦਾ ਛਾਣੀ ਦਾ ਪੰਜਾਬ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ ਆਫ ਲੈਂਗੁਏਜ ਆਰਟ ਐਂਡ ਕਲਚਰ ਅੱਜ ਦੀ ਇਸ ਤਕਰੀਬ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿਲੋਂ ਮਨੋਂ ਰੂਹੋਂ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਆਖਦਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਦੀ ਤਕਰੀਬ ਜਨਾਬ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਡਾਕਟਰ ਸਾਦਤ ਅਲੀ ਸਾਕਬ ਗੁਰਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਪੰਜਾਬੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਅਤੇ ਮੌਸੀਕੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੰਬੰਧ ਹੈ ਉਸ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਕਿਤਾਬ ਦੀ ਮੁੱਖ ਵਿਖਾਲੀ ਹੈ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸਟੇਜ 'ਚ ਜਾਵਾਂ ਅਤੇ ਫਿਰ ਗੱਲਬਾਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਦਾਵਤ ਦੇਣਾ ਅੱਜ ਦੇ ਸਾਹਿਬੇ ਸਦਰ ਜਨਾਬ ਉਸਤਾਦ ਬਦਰੁਜ਼ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖਦੇ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਉਣ। ਅੱਜ ਦੇ ਚੀਫ ਗੈਸਟ ਜਨਾਬ ਪਟਿਆਲਾ ਘਰਾਣੇ ਦੇ ਅਹਿਮਦ ਅਲੀ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਨਾਂ ਹੈ ਅਹਿਮਦ ਅਲੀ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਤਾੜੀਆਂ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਉਣ ਔਰ ਮੇਰੀ ਉਸਤਾਦ ਮੁਹਤਰਮਾ ਜਨਾਬ ਮੁਹਤਰਮਾ ਡਾਕਟਰ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਡਾਕਟਰ ਨਬੀਲਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਔਰ ਰਿਸਰਚ ਸੈਂਟਰ ਪੰਜਾਬ ਸ਼ੋਭਾ ਪੰਜਾਬੀ। ਅੱਜ ਦੀ ਤਕਰੀਬ ਦੇ ਦੁਲਹੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਤਾੜੀਆਂ 'ਚ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਉਣਗੇ ਔਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਟਾਈਟਲ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਪੰਜਾਬੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਅਤੇ ਮੌਸੀਕੀ ਦਾ ਸੰਬੰਧ ਡਾਕਟਰ ਸਾਦਤ ਅਲੀ ਸਾਕਬ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਤਾੜੀਆਂ 'ਚ ਅੱਜ ਦੀ ਤਕਰੀਬ ਦੇ ਲਾੜੇ ਨੇ। ਪਰਵੇਜ਼ ਪਾਰਸ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਨਾਮ ਮੌਸੀਕੀ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਉੱਚ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਨਾਬ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਦਾਵਤ ਦੇਣਾ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਉਣ ਔਰ ਇੱਕ ਐਸਾ ਨਾਮ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਟੀ ਵੀ 'ਤੇ ਵੇਖਿਆ ਹੈ ਔਰ ਮੌਸੀਕੀ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਕਲਾਸੀਕਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ ਦੇ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਵੇਖਿਆ ਹੈ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਤਵੀਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਚੱਲਿਆ, ਬੜਾ ਕਾਮਯਾਬ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੀ। ਮੇਰੀ ਮੁਰਾਦ ਹੈ ਜਨਾਬ ਫਹੀਮ ਮਦਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਉਣ ਔਰ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਤਾੜੀਆਂ 'ਚ। ਔਰ ਸ਼ਾਮ 84 ਘਰਾਣੇ ਤੋਂ ਜਨਾਬ ਸ਼ਾਨ ਅਖਤਰ ਅਲੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦਾਵਤ ਦੇਣਾ ਕਿ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਉਣ। ਅੱਜ ਦੀ ਤਕਰੀਬ ਦਾ ਬਾਕਾਇਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਕਾਰੀ ਅਯਾਸ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਾਵਤ ਦੇਣਾ ਕਿ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਉਣ ਔਰ ਤਲਾਵਤ ਕਲਾਮ ਪਾਕ ਫਰਮਾਨ। ਜਨਾਬ ਕਾਰੀ ਅਯਾਸ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم آمنت بالله صدق الله العظيم। بہت شکریہ ਕਾਰੀ ਅਯਾਸ ਸਾਹਿਬ ਨਾ ਤਲਾਵਤ ਕਲਾਮੇ ਪਾਕ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ ਅਤੇ ਨਾਤੇ ਰਸੂਲ ਮਕਬੂਲ ਲਈ ਇਰਫਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨਾਤੇ ਰਸੂਲ ਮਕਬੂਲ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਗੇ ਜਨਾਬ ਇਰਫਾਨ ਸਾਹਿਬ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰਰਹਿਮਾਨਿਰਰਹੀਮ। ਮੌਸੀਕੀ ਅਤੇ ਫਨ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਉਸਤਾਦ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਸਭ ਸਾਜ਼ਾਂ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਵਾਂ ਅਤੇ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਦਤ ਅਲੀ ਸਾਕਬ ਹੋਰਾਂ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਨਾਤ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਢੰਗ ਸਿਖਾਇਆ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ। ਕਹਾਂ ਕਿ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਜੋ ਜੋ ਆਈਆਂ ਤੇਰੇ ਬਿਨ ਸਾਇਆ
कहाँ की मेरे सिर जो जुआइयाँ तेरे बिन साया, फिरा कमली दया रो रो दुहाइयाँ तेरे बिन साया। रहा ता देस विच तेरे बहाता तेरे दरियो ते, रहा ता देस विच तेरे बहाता तेरे दरियो ते, लगे अग जान सड़ गलियां पराइयां तेरे बिन साया, लगे अग जान सड़ गलियां पराइयां तेरे बिन साया। मेरी फरियाद सुन मौला, मेरी फरियाद सुन मौला, मेरी फरियाद सुन मौला, मेरी फरियाद सुन मौला। पुकारा रात दिन मैं साइया साइया तेरे बिन साया, पुकारा रात दिन मैं साइया साइया तेरे बिन साया। पराइया ते पराइया सन ओना ते की गिला शिकवा, पराइया ते पराइया सन ओना ते की गिला शिकवा, लगे हुन अपनिया भी सब पराइया तेरे बिन साया, लगे हुन अपनिया भी सब पराइया तेरे बिन साया। पइया रोवन गियां होवन गियां जद पेश महशर नू, पइया रोवन गियां होवन गियां जद पेश महशर नू, जिन्हां ने अखियां होरां नाल लाइयां तेरे बिन साया, जिन्हां ने अखियां होरां नाल लाइयां तेरे बिन साया। तू जद चावेंगा पूरी हो जाएगी आसरा किबदी, तू जद चावेंगा पूरी हो जाएगी आसरा किबदी, मुरादां दिल दियां के ने है पाइयां तेरे बिन साया, मुरादां दिल दियां के ने है पाइयां तेरे बिन साया। कहां की मेरे सिर जो जुआइयां तेरे बिन साया, फिरा कम ली दया रो रो दुहाइयां तेरे बिन साया। बहुत शुक्रिया इरफान साहब, नाते रसूल मकबूल पेश कर रहे सन। प्रोग्राम का आगाज कर रहे हैं, मैं अपनी एक नज़म तो तुहानू प्रोग्राम नूं शुरू करना क्योंकि थोड़ी जी रिलेटिड मैडम तशरीफ रखते हैं। शाह हुसैन ते PhD करते हुए इस गल की समझ आई कि राग की ने और ठाठ की ने, क्योंकि शाह हुसैन ने हर काफ़ी तो 37 काफ़िया के रागों के नाँ दिते हैं और
इस हवाले न फिर बहुत सारी जानकारी का बदल जवान साहब बैठे ने इन्होंने मैं एक दिन पूछा एक एक काफ़ी देते हैं राग गौड़ी लिखा हुआ शाह हुसैन ने बल्कि दो राग काफिया से लिखे तो मैं इन्होंने पूछा मैं क्या जी राग गौड़ी की है क्या ये राग गौड़ी नहीं ये राग गौरी है और हमने मतरूक हो गया बहुत घट इस्तेमाल होंगे बहरहाल तो फिर उस तनाजुर में एक नज़म कही है कि साही पुड़े असावरी ते पूरी आ कणी कणी साही पुड़े असावरी ते पूरी आ कणी कणी ठाठ नहेरन रूह विच खिचन तणी तणी नवी उसारी पैरवी ते नवी उसारी पैरवी ते मंत्र पूरो पूर लाट कवाची सिच तो लगरी चमके पूर होरा संग प्रीतियां जू संगा परच तलंग मन दियां झीरां पूरियां सत सुरां दी जंग ते सत सुरां दी जंग है सारी आपस दे विच तालमेल है जिन्हें जिदे नाल जिस हवाले नाल असी अज दी किताब दा सरनामा है पंजाबी शायरी असातज़ा दे बैठिया मौसीकी दे गल करना ते बिल्कुल ही सूरज नूं चिराग दिखाण दे बराबर है कि दुर्बत तो जिसले ख्याल च आए तो शायरी मिल गई एक अस्थाई मिल गई अस्थाई बोल मिल गई शायरी की जुबान फोकलोर से जाने जिस वेले असी तो साड़ी फोकलोर की जिनी शायरी है उन्होंने ट्यूना मौजूद ने टप्पा गिद्धा लोरी माइया जुगनी और क्लासिक चाहिए तो क्लासिक दिया भी सानू धुना बड़िया मिलदियां ने हीर वारिस शाह है मियां महमूद बख्श साहब का कलाम है सुल्तान बाबू साहब का कलाम है सारे क्लासिक्स दियां धुना बड़िया मिलदियां सो ये संबंध शायरी का मौसीकी दे नाल एक मुड कदीम तो टुरिया आ रहा है और अज के प्रोग्राम नू इस संबंध नाल जोड़ के अज का प्रोग्राम शुरू करने सब तो पहले मैं शाम चौरासी घराने के जिहड़े जवान सपुत्र जिहड़े ने शान अख्तर अली खां उन्होंने अख्तर अली खां उन्होंने मौसीकी दे किताब एक दिती है रागों के हवाले नाल और इन्होंने उस किताब नू दोबारा प्रिंट करा के मार्केट च लियांदा है शान अख्तर अली खां तशरीफ लियाओ ते गलबात करो सब तो पहले जी सब नू अस्सलाम वालेकुम मैं तहे दिल दे नाल पहले तो डॉक्टर हकान हैदर साहब का शुक्रिया अदा करांगा डॉक्टर सुंदरा सदर जी का शुक्रिया अदा करांगा जिन्होंने मैं एड्डी वड्डी ऑपरचुनिटी के उत्ते इनवाइट किया तो अल्लाह पाक ने बहुत सारिया खुशियां अता फरमाए और सब तो अच्छी चीज़ है होंगी कि जिंदगी दे नाल हमेशा दो चीज़ा चलदियाँ ने एक अच्छाई तो एक बुराई इस तरह मौसीकी दे विच भी शायरी का बहुत सारा संबंध है मौसीकी शायरी तो बगैर इनकम्प्लीट है कभी भी कंप्लीट नहीं हो सकती मैं अपने भरा होना की जी किताब है शायरी का संबंध मौसीकी दे नाल जिहड़ा डॉक्टर साकब सादत अली साकब साहब का किताब मैं स्टडी की खुद बकायदा तौर पर वह किताब जी इन्होंने बनाई है वह किताब के मैं समझा सा पहले कि भी बड़ी सादी जी को मौसीकी के उत्ते किताब लिखी गई है या वो बारे कुछ दसिया जाना है लेकिन जो तो मैं स्टडी किया जिमें इन्होंने एक जायचे खिंचे ने मैं बहुत एप्रीशिएट करा इन्हों और मैं बहुत बहुत खुश हो रहा वा किताब पढ़ के भी कि जिमें इन्होंने फिजिक्स का विच कानून की निशानदेहियां की मौसीकी किमें क्योंकि मौसीकी का मतलब है महसूस करना और फिजिक्स सारे कानून ये उही का समझ सकता जिन्हें मसी फिजिक्स पढ़ी होएगी मैथोमैटिक्स पढ़िया होएगा उन्होंने ये बारे पता होएगा तो जिमें इन्होंने मौसीकी एक जायचा खिंचया हो प्रोपर तरीके कि भी ए अगर इस तरह फ्रीकुएंसी ना गावे तो यह सुर निकलन इस तरह फ्रीकुएंसी ना गावे तो इस तरह सुर निकलन और फिर लोग गीतों के जो हवाले इन्होंने दिते ने वो बड़े अच्छे इन्होंने दिते ने जिदी वजह तो मैं बहुत सारा इंप्रैस होया क्योंकि मौसीकी टोटली बेस्ड ऑन आ मैथोमैटिक्स एंड फिजिक्स कानून तो फिजिक्स नू ही लैके इन्होंने जिमें बूअल सीना के बारे दसिया फिर इन्होंने काफ़ी सारी और बड़ी तहकीक दे नाल इन्होंने बुक नू मैनशन एक एक चीज़ के उत्ते बड़ी अच्छी बहस करके और तहकीक करके इन्होंने उदो अपनी समेटिया पूरी किताब के बीच तो मैं बहुत खुश होया कि मैं इस टॉपिक पर बुलाया गया और हकान साहब का भी बहुत वेल शुक्रिया अदा करा बाकी साढ़े मुल्क के मौसीकी सिर्फ अदारे ही सरप्रस्ती कर रहे हैं तो चल रही है क्योंकि मौसीकी का जो जवाल पहले से हूँ से अगे भी सी लेकिन जो साकिब
साहब ने जरी किताब लिखी है, एक है नवी जंग छिड़ गई है कि भी क्लासिकल मौसीकी अगर आती हो तो नाल तुहानू एजुकेशन भी होनी चाहिए जरूरी, क्योंकि इंटरनेशनल लैवल की किताब बन गई है। वो जिमें मैं पढ़िया वे वो गाण की हद तक नहीं रही, वो प्रैक्टिकल करन की हद तक पहुँच गई है। और ये जिमें जिमें अगे जाता जाना है, जिमें जिमें कॉम्पीटिशन बढ़ता जाना है, सानू इन चीज़ों उत्ते बहुत ही ज़्यादा गौर फिक्र करना पैना है कि ताकि असं सिर्फ क्लासिकल मौसीकी गाइए ना, लोगों को समझाइए भी कि किमें करनी किमें। और यह बहुत ही सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है जरा इन्होंने मार्केट से लिया है और साढ़े असर इजाफा किया, क्योंकि मेरे वाले साहब ने भी किताब लिखी नौरंगे मौसीकी के नाँ तो पिछले 40 साल तो छप रही है, वो जिमें उस्ताद बदलू जवान खान साहब ने भी बहुत किताब लिखी, परवेश पारा साहब ने भी किताब लिखी। तो ये सारिया किताबा जीडिया ने सिर्फ प्रैक्टिकल की हद तक ने कि भी ये 10-8 ने राग भैरव किमें गाना, सावरी किमें गाना, ओलिया बिलावल किमें गाना, कल्याण का राग किमें में बिलावल तो कल्याण च की फर्क है, वादी संवादी किमें प्रेजेंट करने ने, फिर उस रागों से कि गाने बने ने, इस तरह सारी प्रेजेंटेशन। लेकिन यह बुक जो मैं स्टडी की ना, ये आवाज़ की फ्रीकुएंसी के उत्ते भी इन्होंने बड़ी सारी बहस कर छी कि जी बहुत ही अच्छी चीज़ है। और ये उत्ते स्टूडेंट से बड़ा अच्छा एक मैसेज मिल गया है कि तुसी अगर सिर्फ क्लासिकल मौसीकी करनी तो तुहानू यह दोवें किताबों सामने रखना पैना है ताकि असी दुनिया के अपना नाम रोशन कर सके। और मैं बड़ा असी बड़े खुशकिस्मत हाँ कि साडे मुल्क दे विच ऐसे ऐसे टैलेंट भी हैं ने जिहड़े, क्योंकि यह किताबां मेरा नहीं ख्याल किसी होर ने इहो जी किताब पाकिस्तान दे विच लिखी होवे या किसी ने दसी होवे या बनाई होवे, लेकिन मैं जदों दा स्टडी किया आई एम वेरी बिग फैन फॉर हिम। और मैं बहुत सारा इन्हां नू दुआवां देना वा कि इन्होंने बड़ी अच्छी काविश की है क्लासिकल मौसीकी दे नाल नाल जिहड़ा शायरी का संबंध है वह तो जिंदगी दे विच मुकना ही नहीं गा, और ता हयात तो चलता रहना वा, क्योंकि मौसीकी हमेशा शायरी दे नाल चलती रही है, शायरी तो बगैर मौसीकी नहीं चल सकती, मौसीकी तो बगैर शायरी नहीं चल सकती। तो जिवें साडियां काफ़ियां ने, जिवें साडे राग ने, जिवें साडियां ठुमरियां ने, इस जो भी असीं गाने आ उहदे विच सुर असीं पैदा करने होंदे, लेकिन जिवें तक साडे कोल शायरी नहीं होएगी असीं उहदे कुछ भी नहीं कर पावांगे। सिर्फ असीं रागां नूं अगे पिछे कर सकने आ, अलाप कह सकने आ, असीं सरगमां कह सकने आ असीं सर, लेकिन जो शायरी दा वजूद है वह खत्म नहीं हो सकता। तो दूसरा जिहड़े इन्हां ने विच लोकाई गीत जिहड़े विच इन्हां ने मैनशन कीते ने, जिहड़े लोग साडे भुलदे जा रहे हैं, साडा पंजाबी कल्चर बहुत जरखेज़ है इस चीज़ नूं, असी बहुत सारे बच्चियां नूं असी अंग्रेजी दे एक प्लेटफॉर्म से लैके तुर पाए, नहीं जी अंग्रेजी अच्छी होनी चाहिए जी, सानू साडा बच्चा अंग्रेजी बोले, असी गोरे नाल कंपीट करना, असी इंज करना, असी उंज करना। लेकिन जो पंजाबी का कल्चर लैके पंजाबी कॉम्पलैक्स वालों नूं मैं बहुत सारी दुआवां देंगा कि इन्होंने एक नींह रख दी है, और जिवें क्लासिकल मौसीकी नूं और पंजाबी कल्चर नूं लैके चलते पे ने ना, ये को हर किसी का बस का रोग नहीं है, क्योंकि साडे मुल्क चो पंजाबी खत्म होती जा रही, फन खत्म होता जा रहा, हर कोई अपनी अपनी दौर भज लगा, कोई इधर नस रहा, कोई उधर नस रहा, कोई कहता मैं इन्ना गाँव आता, कोई कहता मैं इन्ना गाँव आता, आपस मुकाबले कर रहे हैं, हो रहे बट है, लेकिन साडा जरा कल्चर है वह खत्म होता जा रहा, जरा कल्चर असी खत्म नहीं होने देना। इस तरह इंटरनेशनल लैवल पर देखो सारा हूँ, इन्होंने एक बड़ी अच्छी मैं जी इन्हों की किताब के चीज़ उस तो ज़्यादा अच्छी लगी, इन्होंने टैबलेचर फॉर्म के कुछ चीज़ों प्रजेंट किया वै, हालांकि मेरा अपना जरा परसनल ओपीनियन है और मेरी अपनी ख्वाहिश भी है कि जरा ना मैं अपने वाले साहब की किताब में टैबलेटर फॉर्म के करा, लेकिन वो हाले तक पॉसीबल नहीं हो पा रहा, लेकिन इन्होंने कुछ चीज़ों के लोकाई गीतों के ऐसे हवाले दिते ने जो टैबलेटर फॉर्म के ने, और वो बहुत अच्छी काविश है इन्हों के मुल्क दे विच ऐसिया चीज़ा लैके आन। और स्टूडेंटा से भी यह सबक है कि असी अपने अपने कल्चर छड़ना नहीं है, असी अपने कल्चर लैके टुरना हो, क्योंकि पंजाबी साड़ी मेन जी लैंग्वेज है। और मैडम आ गए, थैंक यू वेरी मच मैडम, तुसी मैंने इनवाइट किया, तो यह चीज़ा सानू लैके टुरनिया पैनिया ने। मैं उही बयान कर रहा कि यह किताब जी इंटरनेशनल लैवल पर, और मेरी जाती ख्वाहिश है कि इस किताब की पंजाबी च नहीं, इंग्लिश भी होनी चाहिए है, इटैलियन होनी चाहिए है, गुरमुखी होनी चाहिए, उर्दू च तो है साड़ी अपनी मदर लैंग्वेज है, लेकिन साड़ी कौमी लैंग्वेज है तो पंजाबी साड़ी माँ बोली है, तो सानू जी पंजाबी दे उत्ते जिन्ना काम असी कर सकने और जिवें वो कर रहे ने साडे अदारे, मैं बहुत एप्रीशिएट करांगा। और साकिब साहब नू मैं बहुत सारी वधाई पेश करांगा कि जी उन्होंने किताब लिखी है सर, यह बहुत घट लोगों नू शर्फ हासिल होंदा, असी घरानिया तो बिलोंग करने हैं, सानू इन्ना ही होंदा कि साडे बजुर्गों ने कहा पुत्र अदब करोगे तो मौसीकी आएगी, अदब नहीं करोगे तो मौसीकी नहीं आ सकती।
लेकिन तुसी बाअदब हो के और इस किताब नू लैके चले हो, मैं बहुत खुश होया मैं इस किताब नू पढ़ के भी बकायदा जाती तौर दे उत्ते और इस कल्चर नू प्रमोट करन से मेरी अपनी भी कोशिश है और मैं बिल्कुल इन्हां दा साथ देंगा। मेरी किसी भी जगह पर किसी प्लेटफॉर्म पर इन्हां नू जरूरत होवे मैं एनी टाइम इन्हां से हाजिर हाँ और इस किताब नू मैं खुद भी अपने जाती तौर दे उत्ते लोगों नू दसांगा कि साडे मुल्क च भी ऐसा टैलेंट है, सिर्फ गोरियां को नहीं है कि भी गोरे सिर्फ तहकीक कर सकते हैं, साडे भी इत्थों दे ऐसे बंदे ने टैलेंटिड ने जिहड़ा काम करना चाहते हैं उन्होंने प्लेटफॉर्म नहीं मिलता और पंजाबी कॉम्पलैक्स की वजह तो सबनों प्लेटफॉर्म मिलता पे कि अपनी पंजाबी की किताबों भी अगर लैके जा सकते हैं, असं क्लासिकल मसीकी भी लैके जा सकते हैं, असं कोई भी मसीकी अगर लैके जा सकते हैं तो वो सानू यहोजे प्लेटफॉर्म जब तक मिलते पे ने असं वह फायदा चुकने पे और अल्लाह पाक मैडम साहिबा शुक्रिया उन्होंने सलामती अल्लाह पाक हकान साहब न सलामती रखे इस अदारे की सलामती रखे कि जरा साडे वर्गे न्यू कमर्स न न्यू टैलेंट नू जरा न्यू जनरेशन नू मौका दे रही है कि असी आके अपनी गलबात इस प्लेटफॉर्म के उत्ते रखिए और लोगों नू दसीए कि असी की करना चाह रहे हैं, साडा की मकसद की है जिंदगी का और असी किवें जिंदगी गुजारना चाहते हैं, क्योंकि साडा हर चीज़ जी है सानू क्योंकि घराने तो ही मिलती है कि भी मसीकी करनी है तुसी चाहे तुसी जिनी मर्जी एजुकेशन हासिल कर लो जिनी मर्जी तुसी जो मर्जी कर लो लेकिन तुहाडी असलियत तुहाडी जो कारकर्दगी वह सिर्फ मसीकी तो ही होनी है। तो मैं मेरे वालद साहब भी उस्ताद अख्तर अली खान साहब ने यही बचपन च मैं उन्होंने को एक गल पूछी कि तुसी ज्यादा तुसी गाते हो तुसी पढ़े पढ़े लिखे भी हो के नहीं, कहते मैं बेटा ग्रैजुएशन की है उस वक्त की तो ग्रैजुएशन करके मैं मसीकी ला गया। तो पुत्र जिनी मसीकी जरूरी है उन्नी तलीम भी जरूरी है क्योंकि दुनियावी तलीम जब तक नहीं होगी असी इस चीज़ को प्रेजेंट नहीं कर पावे। तो मैं इस किताब के उत्ते लास्ट यही कहूँगा कि एक नवी जंग छिड़ गई है कि जिन्ना भी क्लासिकल म्यूजिक है या कोई भी म्यूजिक है वो नाल ना तुहानू एजुकेशन का होना बहुत जरूरी है ताकि तुसी किसी नू सिर्फ गा के नहीं सुनाओ तुसी उन्हें प्रैक्टिकल करके बहाओ किसी नू समझाओ कि भी सुर किवें कहना वे, ऐ नहीं कि सिर्फ हारमोनीयम रख लिया लो जी हुण आ कह दे उन्हें आ कहना आ गया तो ठीक है, नहीं कहना आया तो उन्हें बस वो मगर ही लाई रखो, नहीं उन्होंने प्रोपर एक गाइडलाइन दी जाए। और यह किताब मैं बिल्कुल अपने नाल लैके चलांगा कि एक किताब के विच प्रोपर फ्रीकुएंसियां भी ने और हर चीज़ जी है। बहुत शुक्रिया तो बहुत बहुत शुक्रिया ताडा मैंने बुलाया, थैंक यू वेरी मच और साकिब साहब तुहानू बहुत बहुत मुबारक हो। बहुत शुक्रिया शान साहब जी, बहुत ताड़ियाँ, बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू की इन्होंने अज की इस तकरीर के हवाले न किताब के हवाले न। डायरेक्टर जनरल बिलाल डॉक्टर सूर असदत तशरीफ ले आई ने, मैं उन्होंने दावत देना कि कोई तशरीफ ले आन और डॉक्टर साहब न फूलों का गुलदस्ता पेश करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया फकान साहब, सब तो पहला डॉक्टर सादत अली साकिब साहब को मुबारकबाद पेश करनी है, एड्डी सोहनी किताब सामने लियान ते अज दे साहिब सदर और स्टेज के जितने वड्डे लोग बैठे ने सारे मेरे दोस्त ने और मेरिया दुआवां च रहने वाले लोग ने। पंजाब यूनिवर्सिटी का पंजाबी डिपार्टमेंट हूँ तो जरा कल्चरल स्टडीज़ का डिपार्टमेंट है और बिलाक के दरमान एक सांझी इंटीमेसी रही, असी भावें दो दो साल ना मिलीए लेकिन असी अपने आप को एक दूजे के बड़े दिल के करीब समझने और जो भी आवाज़ मारते हैं सानू या असी इन्हों तो सानू लगता है कि बस ये अपना ही घर है और अपना ही अद्दा है सिलसिला है। तो डॉक्टर अमजद साकिब साहब नाल जिहड़ी एक मुहब्बत का सिलसिला है वो ये इन्हों के गुण मौसीकी नाल इन्हों की जिहड़ी रगबत है और मैं समझनी हूँ वो इंसान ही नहीं हो सकता कि जिदे अंदर मौसीकी नू समझन दा कोई वल ना होवे, जड़ा मौसीकी तो मौसीकी अपनी रूह का हिस्सा ना बना सके और वो अपने आप च जज़ब ना कर सके और मौसीकी के परां ते बह के ते खाकी बंदा जिहड़ा तखय्युल दे जहाना च ना उठ सके क्योंकि यही वो रस्ता है कि जिहड़ा इंसान नू इंसान बनांदा है और उहदे वजूद जिहड़े लुके हुए जमालियाती पहलू ने उन्हां नू जाहिर करदा है। तो ये साढ़े तो सूफिया ने इस मौसीकी के जरिए इतने इस्लाम की तबलीग भी की और लोगों को खैर न लैके आए। मैं डॉक्टर साहब को बड़ी मुबारकबाद की पेश करनी हाँ कोई एड्डी सोहनी किताब लैके आई, अल्लाह करे कि साढ़े लोगों में ये फन जरा होर तरक्की करे। बदरुज़मान साहब बैठे ने उस्ताद बदरुज़मान साहब, इन्होंने भी मौसीकी के वालों बड़ा काम किया, सामने इन्होंने एक बड़ा पुराना वादा किया तबला और पंजाब से किताब सू लिख के देंगे
ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਜਾਏ ਕਿਤੇ ਹੋਈਏ ਕਿ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮੁਕੰਮਲ ਹੀ ਹੈ ਉਹ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਦਿਓ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਬੜੀ ਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਆਸਮ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬੜੀ ਵਾਰੀ ਕਿਹਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਫੋਨ ਵੀ ਕੀਤਾ ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਭੇਜੋ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਛਾਪੀਏ ਭੁੱਲ ਗਏ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਅੱਛਾ ਚਲੋ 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 ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਫੰਕਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਅਦ 'ਚ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਨੇ ਬੜੇ ਸਾਡੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਹੀਮ ਅਜ਼ਹਰ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਮੌਸੀਕੀ ਦੇ ਵੱਲ ਨਾਲ ਜਾਣਕਾਰੀ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਪੀ ਟੀ ਵੀ 'ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵੀ ਕੀਤੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਕਿ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਨੇ ਪਰਵੇਜ਼ ਪਾਰਸ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਉਸਤਾਦਾਂ 'ਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀਆਂ ਯੰਗਸਟਰ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਸੋਹਣੀ ਮੇਰੀ ਸਹੇਲੀ ਨਬੀਲਾ ਡਾਕਟਰ ਨਬੀਲਾ ਰਹਿਮਾਨ ਜਿਹੜੀ ਵਾਕਿਆਤਨ ਇੱਕ ਖੈਰ ਦੀ ਰਾਹ 'ਤੇ ਟੁਰਨ ਵਾਲੀ ਬੀਬੀ ਹੈ ਔਰ ਆਪਣੀ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਨਾਲ ਔਰ ਆਪਣੀ ਦਿਨ ਰਾਤ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਨੂੰ ਬੜੀ ਤਰੱਕੀ ਦਿੱਤੀ ਔਰ ਇਹਨੂੰ ਕਲਚਰਲ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਵੱਲ ਲੈ ਕੇ ਗਈਆਂ ਨੇ ਔਰ ਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ਬਾਨ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਦੇ ਲਈ ਪੰਜਾਬੀ ਆਰਟ ਲਈ ਕਲਚਰ ਲਈ ਅਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੁੰਦੇ ਰਹਿਣਗੇ ਔਰ ਅੱਜ ਕਿਉਂਕਿ ਹਾਲਾਤ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸੀ ਕਿ ਕੁਝ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਿਹੜੇ ਹੋ ਰਹੇ ਸੀ ਪਿਲਾਕ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਵੀ ਹੁਸੈਨ ਮਜਰੂਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਉਹ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁਲਤਵੀ ਕਰਤਾ ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਮੁਲਤਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਅਸੀਂ ਸਟੂਡੀਓ 'ਚ ਇਸ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਰੱਖਾਂਗੇ ਔਰ ਇਹ ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਤਾਬ ਐਸੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਕਾਫੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਡਿਸਕਸ਼ਨਸ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹਦੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪੜਨ ਔਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਰੇਡੀਓ 'ਤੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ ਇਸ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਅਤੇ ਉਹ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਦਰਖਾਸਤ ਕਰਾਂਗੀ ਕਿ ਟਾਈਮ ਕੱਢਣ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਲਈ ਕੋਈ ਫਹੀਮ ਅਜ਼ਹਰ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਉਸਤਾਦ ਬੈਠੇ ਨੇ ਲੋਕ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਡਾਕਟਰ ਸੁਬਹ ਸਦਰ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਜਨਰਲ ਪਿਲਾਕ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਰੋਜ਼ਿਆਂ 'ਚ ਬਿਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਵੇਲਾ ਓਨਾ ਹੀ ਘੱਟ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਨਬੀਲਾ ਰਹਿਮਾਨ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਹੈ ਕਿਧਰੇ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਹਿਫਜ਼ੇ ਮਰਾਤਬ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਤੋੜ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾਓ ਔਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਟਾਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਮੇਰੇ ਅਤੇ ਵੈਸੇ ਹੀ ਉਸਤਾਦ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਅਜੇ ਤਾਜ਼ਾ ਤਾਜ਼ਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਤਾਜ਼ੀ ਤਾਜ਼ੀ ਸ਼ਾਗਿਰਦੀ ਹੈਗੀ ਮੇਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਤਾੜੀਆਂ 'ਚ ਡਾਕਟਰ ਨਬੀਲਾ ਰਹਿਮਾਨ ਸਟੇਜ ਦੇ ਉੱਪਰ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਬਹੁਤ ਮਹਾਨ ਹਸਤੀਆਂ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦਾ ਵੱਡਾ ਨਾਂ ਔਰ ਮੌਸੀਕੀ ਦੇ ਆਸਮਾਨ ਦੇ ਸਿਤਾਰੇ ਔਰ ਸਾਡਾ ਮਾਣ ਸਾਰੇ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਬੜੇ ਨਾਮ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸੁਣ ਕੇ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਰੂਹ ਨੂੰ ਮੁਅੱਤਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਬੜੇ ਔਰ ਖਾਕਾ ਡਾਕਟਰ ਖਾਕਾਨ ਹੈਦਰ ਗਾਜ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਆਸਿਮ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹਨੀ ਡਾਕਟਰ ਸੁਬਰਾ ਸਦਫ ਸਾਹਿਬਾ ਬੋਲ ਕੇ ਗਈਆਂ ਨੇ ਔਰ ਮੇਰੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਮੈਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬੀ ਪਿਆਰੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਲਾਮ ਜਿਹੜੀ ਡਾਕਟਰ ਸੁਬਰਾ ਸਦਫ ਸਾਹਿਬਾ ਹੁਣੀ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਗਈਆਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮਿਲੀਏ ਨਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਦੋ ਅਦਾਰੇ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਕਿ ਸਾਡੀ ਸਾਂਝ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਸਾਂਝ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹੇ ਔਰ ਇਹਨੂੰ ਪਕੇਰੀ ਹੁੰਦੀ ਰਹੇ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਕਿਧਰੇ ਤੋਂ ਕਿਧਰੇ ਨਿਕਲ ਜਾਣ ਪੰਜਾਬੀ ਬਹੁਤ ਤਰੱਕੀ ਕਰਨ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਅਦਾਰਾ ਹੈ ਪਿਲਾਕ ਇਹ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ ਹੈ ਔਰ ਇਸੇ ਦੀ ਹੀ ਕੜੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੋਭਾ ਪੰਜਾਬੀ ਪੰਜਾਬ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਅਦਾਰਾ ਪੰਜਾਬੀ ਸੁਲੇਖ ਅਤੇ ਰਹਿਤਲਸਾਰ ਬਣਾ ਕੇ ਕੀਤਾ ਯਾਨੀ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ ਆਫ ਪੰਜਾਬੀ ਐਂਡ ਕਲਚਰਲ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਔਰ ਉਹ ਕਰਨ ਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਜਿਹਦਾ ਕਲਚਰ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅਮੀਰ ਤਰੀਨ ਕਲਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਸ਼ਨਾਖਤ ਜਿਹਦੀ ਸਕਾਫਤ ਬਹੁਤ ਅਮੀਰ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਔਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਇੱਕ ਉਹਦਾ ਹਿੱਸਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਵੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਉਹ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਸੋਫਟ ਇਮੇਜ ਦਿਖਾਉਣਾ ਹੋਵੇ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਨੇਸ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਬਾਹੂ ਔਰ ਬੁੱਲਾ ਹੀ ਗਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਸ਼ਾਹ ਬਿਠਾਈ ਗਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ
सो इस धरती का कल्चर इतना ज़्यादा अमीर है। हुण आईए डॉक्टर साहब की गल दे उत्ते। देखो इंसान सोचना शुरू करता है तो सब तो पहले जो कायनात की तखलीक उत्ते गौर करता है तो जिहड़ा ख्याल ज़हन च आता है वह ख्याल तो बाद आता है कि आवाज़ अल्फाज साज तो फिर शायद सोज ये मिलते ने ते एक ऐसा तासुर उभरदा जिहड़ा एहसासात नूं जिहड़ा इंसान नूं जिहड़ा किसी भी वजूद नूं दे अंदर एक हरकत पैदा करता है और ए वो हरकत है जिहड़ी पूरी कायनात की तखलीक का सबब है और कुन फयकून दे रूप दे विच शायद हमेशा रह सी बल्कि यकीनन हमेशा रह सी। डॉक्टर सादत अली साकिब साहब ये सच्ची पुछो तो साढ़े इस अदारे का ये वो अनमोल मोती ने जिन्हों के उत्ते सानू बहुत माण है और मैं पिलाग का इस हवाले दे नाल बहुत शुक्रिया अदा करनी हाँ कि इन्होंने सानू ये माण बख्शिया। एक तो उस सांझ नूं पकेरा कीता कि अदारे आपस दे विच जुड़े हुए ने और दूसरा इन्होंने डॉक्टर सादत अली साकिब साहब की किताब दा अज इत्थे तकरीब रख के सानू जो माण दिता वो असी दिलों शुक्रगुजार। साकिब साहब दे विच बहुत सारे गुण ने और इन्होंने बुनियादी तौर दे उत्ते उस फलसफे नूं इह लै के अगे चले जो साढ़े अदारे दा एक मोटो है और मोटो ये है कि असी पंजाबी जुबान नूं हुण इलमी जुबान बनाना है। ये जज्बात दे इजहार दी बेहतरीन जुबान है, इहदी सकाफत बहुत अमीर है, इहदे विच असर बहुत है, इहदे विच बेशुमार इहदे विच गुण ने हुनर ने लेकिन ये जिन्निया ये जो चीज़ा मौजूद ने एक शह की काट है वो काट है इस जुबान नू इलमी बनाण दा। हुणी अपना अशान साहब ने जिक्र किया कि इन्होंने फिजिक्स नू और मैथमैटिक्स नू इकट्ठा कर दिता। देखो शायद ही दुनिया की जिन्निया साड़िया हिस्सा ने साढ़े पांच हवास और जिवें और छेवीं हिस भी कोई हिस ऐसी नहीं है जिहड़ी रब ने मिण के या कैलकुलेटेड ना बनाई होवे। साइंस और अदब का जिहड़ा रब्त है ये तोड़िया गया है, साइंस और अदब का और इन्हां फनून का फना का इलम टुटिया नहीं है। ये हुनर पंजाब दे विच सदियां तो राइज है और कैलकुलेटेड है। हुणे डॉक्टर खाकान हैदर गाजी साहब ने काफ़ी पढ़ी और वो काफ़ी दा जिहड़े विच मात्रे हुंदे ने और उस मात्रे नूं और आपने उन्हां सुरां दी गल कीती हुण बड़े बड़े असाज़ा बैठे ने कि वो ते एक छोटी छोटी आवाज़ नूं और छोटी छोटी ईवन बिड़क नूं मैनूं उन्हां जिहड़ियां तुहाडियां बारीकियां ने उन्हां दे शायद मैनूं नाम ना आण लेकिन ये कि उदा एहसास मौजूद है कि वह गिनी मिथी हुई चीज़ होंगी है जिन्हें जिमें रब ने ऐ पोरा दे विच जिहड़ियां बारीक लाइना ने असी नहीं गिण सकते पर मौसीकी दे माहर ये जिहड़े ने ना इस तरह आवाज़ दियां बारीकियां और मुरकियां नूं जानते हैं। सो ये वो बारीकियां ने वो चीज़ा ने जिन्हां नूं डॉक्यूमेंटाइज़ करन दी जरूरत है। अंग्रेज ने सिर्फ एक काम कीता है कि वह हर चीज़ नूं डॉक्यूमेंटाइज़ करते हैं। जिस दिन असी इत्थों इनू इस तरह इलमी हवाले दे नाल लिखना और जानना और परखना शुरू कर दिता तुसी देखना असी दुनिया दी किसे भी कौम तो पिछे नहीं जाएंगे। सो ये मौसीकी दे हवाले दे नाल ये डॉक्टर साहब का एक बहुत वड्डा कदम है। ये इन्होंने अपने PhD दे थीसिस नू मॉडिफाई करके ये छाप दिता और इन्हों का अपना ताल्लुक एक बहुत बड़े मौसीकी दे घराने दे नाल है जिन्हों का लोग दम भरते हैं उस्ताद मुबारक अली खान साहब दे। सो डॉक्टर साहब साढ़े शोबे का सरमाया ने, साढ़े अदारे का, साढ़े मुल्क का सरमाया ने। सो मैं इन्हों बहुत मुबारकबाद पेश करनी हाँ और अपने जिन्हें स्टूडेंट्स बैठे ने ये यकीनन आज इस गल तो ये सीख लैणगे
कि अपनी जुबान हुण इलमी जुबान बनाना है और उस्तादा ने राह दसना हुंदा है ते तालिब इलम नूं जे सीखण दा वल आ जाए ते असी भी अज तकर अपने उस्तादा दियां जुत्तियां सिद्धियां करने आ ते जो कुछ हैगे आ उन्हां दे सिर दे उत्ते आ ते अल्लाह करे कि ये जिहड़ी रीत है वह अगां भी टुरे ते ए फैज़ जिहड़ा है रब तुहानूं लैण दी तौफीक देवे ते बहुत मुबारकबाद बहुत बहुत शुक्रिया खान साहब तुहाडा डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया तुसी तशरीफ लियाए आ और अज दी इस तकरीब च रलत कीती और डॉक्टर सादत अली साकब होरां दे काम नूं सलाया जाहिर है उन्हां दा काम वैसे ही बहुत सलाहण योग है वो अपने काम दे विच अपनी इस जिहड़ी किताब है इस हवाले नाल बहुत ही एक नवेकला काम है और ये बड़ी खूबसूरत गल है मैडम ने जिहड़ी गल कीती कि जिन्ना डॉक्यूमेंट मौसीकी दा काम अज तक नहीं होया और जिन्ना डॉक्यूमेंट होएगा उन्ना ही ये अगली नस्ल तक पहुँचेगा अगली पीढ़ी तक पहुँचेगा वरना चीज़ा जिहड़ियां ने वो ऐसे तरह ज़ाया होंदियां जाणगियां। तो हुसैन मजरू साहब तशरीफ रखते हैं और मैनू हुक्म है कि उन्होंने रिक्वेस्ट की जाए कि तशरीफ लियाण और अपने विचार साढ़े नाल सांझे करन। जनाब हुसैन मजरू साहब सर तशरीफ लियाओ बिल्कुल ठीक बिल्कुल बहुत शुक्रिया हुसैन मजरू साहब ने बहुत सारिया ताड़िया जनरली गल कर रहे हैं कि किताब की कीमत जनरली घट होनी चाहिए ताकि लोगों तक पहुँच सके और आम जरा स्टूडेंट है वो जी पॉकेट मनी के हिसाब से किताब दी जा सके। असी बहुत ताड़िया च मैडम नूं रुखसत करने हैं फहीम मजहर साहब साढ़े को तशरीफ रखते हैं। मैं फहीम मजहर साहब नू रिक्वेस्ट करांगा कि तशरीफ लियान और जिहड़ी किताब है पंजाबी शायरी ते मौसीकी दा संबंध इहदे उत्ते गलबात करन। फहीम मजहर साहब बहुत सारिया ताड़ियां ताड़ी नाल मेरे पिछले दोस्त बैठे ने उन्होंने ये रिक्वेस्ट के इतने तशरीफ लियान अगे यह पिछली रौ के जेडे चार पाँच दोस्त ने उत्तों थले इधर आ जाओ ताकि जरा फ्रेंड साडा साथ जावे आ जाओ। शुक्रिया खान साहब उस्ताद हमद अली खान साहब बदरू जमान साहब साफिब साहब जेडे किताब के लेखक ने भारत प्रवेश भारत साहब मेरे उस्ताद मैं सारे की मौजूदगी की गल करा बहरहाल मेरा कुछ मेरे दिन है इस किताब के बारे कुछ पढ़िया मैं और जो मेरी फीलिंग्स ने मैं बयान कर सकना। बाकी एक बहुत ही अच्छी काविश है जिन्हों मेरा ख्याल है कि जिन्ना भी सराया जाए घट है क्योंकि मौसीकी 100 साल तो पहले तकरीबन किताबी शक्ल या सीना बसीना सूरत मौजूद सी रिकॉर्डिंग्स तो होना ही
ਅਤੇ ਇਹ ਇੱਕ ਪ੍ਰਜ਼ਰਵ ਕਰਨ ਦਾ ਇਸ ਫਨ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਇੱਕ ਜ਼ਰੀਆ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਇਲਾਵਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੋਰ ਕੋਈ ਤਰੀਕਾਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਰਕਾਈਵਸ ਜਾ ਕੇ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਅਗਰ ਕੱਢੀਏ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਉਸ ਮੌਸੀਕੀ ਦੇ ਰੈਮੀਨੈਂਟਸ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਅੱਜ ਵੀ ਵੈਲਿਡ ਨੇ, ਪ੍ਰਵੇਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਲੋਕ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਔਰ ਮੌਸੀਕੀ ਦਾ ਇੱਕ ਐਵੋਲਿਊਸ਼ਨ ਵੀ ਸਮਝ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਕਿ ਅੱਜ ਵੀ ਰਾਗ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਨਾਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੌਸਮ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਵੀ ਕੁਛ ਤਬਦੀਲੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਵਕਤ ਦੇ ਨਾਲ, ਅਸਾਤਜ਼ਾ ਨੇ ਕੀਤੀਆਂ, ਘਰਾਣਿਆਂ ਨੇ ਕੀਤੀਆਂ। ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਮੈਨੂੰ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਨਵਾਨ ਰੱਖਿਆ ਕਿਤਾਬ ਪੰਜਾਬੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਅਤੇ ਮੌਸੀਕੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੰਬੰਧ ਹੈ, ਇਹ ਇੱਕ ਇੰਤਹਾਈ ਪਰਟੀਨੈਂਟ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੌਸੀਕੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਦੀ ਜਨਮ ਭੂਮੀ ਜ਼ਮੀਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਮਿੱਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਪਰਵਾਨ ਚੜ੍ਹਦੀ ਹੈ, ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਪਰਵਾਨ ਚੜ੍ਹਨ ਲਈ ਸਦੀਆਂ ਦਰਕਾਰ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਮਾਲਕੌਂਸ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਸੌ ਸਾਲ, ਕਿੰਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਤਪੱਸਿਆਵਾਂ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੇ 'ਚ ਵਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਖਤਾ ਬੁਰੀਦ ਹੋਈ, ਕੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇਜ਼ਾਫਤਾਂ ਹੋਈਆਂ, ਕੁਛ ਘਟਾਇਆ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਉਹ ਅੱਜ ਜਾ ਕੇ ਇੱਕ ਮਕਬੂਲ ਸ਼ਕਲ ਦੀ ਸੂਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਲਕੌਂਸ ਕਮਾਉਣ ਦੀ ਹੱਕਦਾਰ ਕਹਿਲਾਈ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਮੌਸੀਕੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਹੈ। ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਬੱਚਾ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਮਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਸਮਝਦਾ ਹੈ, ਮਾਂ ਦੇ ਆਵਾਜ਼ 'ਤੇ ਜ਼ੀਰੋ ਬੰਬ ਨੂੰ ਸਮਝਦਾ ਹੈ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਰਿਸਪੋਂਡ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਔਰ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਤਖਲੀਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦਾ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਇਜਰਾ ਹੋਇਆ ਔਰ ਉਹਦੀ ਇਬਤਦਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਈ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸੀ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੌਸੀਕੀਨ ਹੋਈ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸੌਤ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਦੀ ਮੁਖਤਲਿਫ ਸ਼ਕਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੌਸੀਕੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਮੌਜੂਦ ਸੀ। ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੀ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਹੀਂ ਯਾਦ ਕੀਤੇ, ਪਹਿਲੇ ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਸ਼ਨਾਈ ਹਾਸਿਲ ਕੀਤੀ, ਔਰ ਹਰ ਆਵਾਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਮਰਕਜ਼ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਜਿਹਦਾ ਪੈਗਾਮ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵੋਇਸ ਮੋਡੂਲੇਸ਼ਨ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਉਹ ਵਾਇਸ ਮੋਡੂਲੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਕੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੀ ਸੂਰਤ ਵੀ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਮਸਲ ਪੁਰਾਣਾ ਇਨਸਾਨ ਅਗਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦਾ ਸੀ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਮਤਲਬ ਸੀ, ਔਰ ਉਹਦੇ ਕੁਛ ਸੁਰ ਸਨ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਉਹ ਛੂੰਹਦਾ ਸੀ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪੈਗਾਮ ਰਸਾਨੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। ਅੱਜ ਅਗਰ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਹਾਂ ਕਿ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਲੱਖਾਂ ਸਾਲ ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਦੇ ਜਾਓ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਵਾਓ, ਯੂ ਕੈਨ ਟ੍ਰਾਂਸਫਾਰਮ, ਯੂ ਕੈਨ ਬ੍ਰਿੰਗ ਦੈਟ ਥਿੰਗ ਫਰੋਮ ਦਾ ਪਾਸਟ ਇਨ ਟੂ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਹਾਂ ਯਾਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਔਰ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਉਹੀ ਨੇ, ਔਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣਿਆ। ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਜਦੋਂ ਤਵਾਤਰ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁਹਰਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਜਦੋਂ ਮਾਨੀ ਜਿਹਦੇ ਉਹਦੇ ਡਿਫਾਈਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਡਿਰਾਈਵ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਦੈਨ ਇਟ ਬਿਕਮਸ ਅ ਵਰਡ। ਅਤੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਵੀ ਪਹਿਲੇ ਬੋਲਿਆ ਗਿਆ, ਬਾਅਦ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਇਹ ਲਿਖਣਾ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਬਾਅਦ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬੋਲਣਾ ਸਿੱਖਿਆ, ਕਮਿਊਨੀਕੇਟ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਔਰ ਉਸ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਅਗਰ ਯੂਨੀਵਰਸਲ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦੇਖੋ ਤਾਂ ਉਹ ਬਿਹਤਰੀਨ ਉਹਦੀ ਸ਼ਕਲ ਮੌਸੀਕੀ ਹੈ। ਔਰ ਮੌਸੀਕੀ ਦੀ ਇਬਤਦਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਮੌਸੀਕੀ ਦੀ ਇਬਤਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਹੁਣ ਇਹਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ, ਇਹ ਜਾਣਨ ਵਾਲੇ ਸਮਝ ਸਕਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਕੀ ਕਿਹਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਕਲਚਰ ਦਾ ਵਾਂ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਕਲਚਰ ਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਕੋਈ ਕਿਹੜਾ ਮੈਂ ਰਾਗ ਖੋਲਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਉਹਨੂੰ ਫੜਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਇਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਮੌਸੀਕੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਇਬਤਦਾਈ ਲੈਂਗੁਏਜ ਹੈ, ਔਰ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸੀਂ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਡਰੈਸਿੰਗ ਕਰਦੇ ਨੇ ਮੁਖਤਲਿਫ ਲੈਂਗੁਏਜਿਸ ਦੀ, ਅਤੇ ਇਹ ਮੌਸੀਕੀ ਨੂੰ ਯੂਟੀਲਾਈਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਟੂ ਜਸਟ ਸੈਂਡ ਆਰ ਮੈਸੇਜ ਅਕਰੋਸ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਵਰਨਾ ਮੌਸੀਕੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਅੱਜ ਵੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਭੇਜੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਮੈਸੇਜਸ ਦੂਸਰੇ ਪਲੈਨਟਸ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਉਹ ਮੌਸੀਕੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੇਜੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ 'ਚ ਨਹੀਂ ਭੇਜੇ ਜਾ ਰਹੇ। ਔਰ ਮੌਸੀਕੀ ਕੀ ਹੈ, ਇਹ ਤਨਾਸੁਬ ਹੈ ਸੁਰਾਂ ਦਾ, ਔਰ ਮੌਸੀਕੀ ਤਨਾਸੁਬ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਸ 'ਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰੇਸ਼ੋਜ਼ ਅਸੀਂ ਕਾਇਮ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਸਦੀਆਂ ਤੋਂ, ਇਹ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਸਥੈਟਿਕਸ ਦੇ ਬਹੁਤ ਕਰੀਬ ਨੇ। ਸਾਤ ਔਰ ਰੇ ਕੋਮਲ ਦਾ ਫਾਸਲਾ ਕਿੰਨਾ ਹੈ, ਸਾਤ ਔਰ ਰੇ ਤੀਵਰ ਦਾ ਫਾਸਲਾ ਕਿੰਨਾ ਹੈ, ਔਰ ਕਿੰਨੀ ਛੁਰਤੀਆਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਕੋਮਲ ਰੇ ਆਉਂਦਾ, ਕਿੰਨੀ ਛੁਰਤੀਆਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਰੇ ਤੀਵਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਮਹਿਸੂਸ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸਨ ਅਖਤਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬੇਟੇ ਕਿ ਮੈਥਮੈਟਿਕਸ ਅਤੇ ਫਿਜ਼ਿਕਸ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ
ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਐਂਟੀਟੀ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਰੈਫਰੈਂਸ ਪੁਆਇੰਟ ਕਾਇਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਵਾਜ਼ਾ ਰੱਖ ਕੇ ਸਾਹ ਦੱਸਣੇ ਗਏ, ਸਾਹ ਚਲੋ ਹੁਣ ਰੇ ਬਣਾਓ ਗਾਹ ਬਣਾਓ, ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਮੁਖਤਲਿਫ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਸਤਖਰਾਜ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਣਾਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਚੜਾਇਆ। ਹੁਣ ਪੰਜਾਬੀ, ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਪੰਜਾਬ ਤਹਿਜ਼ੀਬਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮੁੱਢ ਹੈ, ਔਰ ਇੱਥੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤਹਿਜ਼ੀਬਾਂ ਨੇ ਜਨਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਡਾਇਵਰਸੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਹੋਈ ਮੁਖਤਲਿਫ ਤਹਿਜ਼ੀਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੁਸੀਂ ਮੇਹਰਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਓ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੌਜੇ ਦੌੜੋ ਦੀ ਤਹਿਜ਼ੀਬ ਦਾ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ਾਸਤਰੀ ਇਸ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਖੇ ਗਏ ਨੇ ਮੌਸੀਕੀ ਦੇ। ਇਸ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਹਿਲੀ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਬਣੀ, ਜਿਹਨੂੰ ਟੈਕਸਿਸਲਾ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ। ਇਲਮ ਦੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਮਾਇਆਰ ਇੱਥੇ ਕਾਇਮ ਕੀਤੇ ਗਏ, ਜਿਹਨੂੰ ਤਾਰੀਖਦਾਨ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਿਕੰਦਰ ਆਜ਼ਮ ਇੱਥੇ ਲੜਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਇਆ, ਉਸ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦਾ ਇੱਕ ਤਾਲਬ ਇਲਮ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਦੇਖਾਂ ਜਾ ਕੇ ਕਿਹਾ ਕੀ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਆਪ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਲਾਈਸੈਂਸ ਬਣਾਏ ਨੇ ਉੱਥੇ, ਬੜੇ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦਾ ਇੱਕ ਸਿਸਟਮ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਰੈਕਗਨਾਈਜ਼ਡ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਉਸ ਤਹਿਜ਼ੀਬ ਨੂੰ ਸਿਆਸੀ ਵਜੂਹਾਤ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਭੁਲਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਫਖਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਲਚਰਲ ਇਨਵੇਜ਼ਨ, ਔਰ ਆਪਣੇ ਮਾਜ਼ੀ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਫਰਾਰ ਹੈ ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ, ਮਜ਼ਹਬ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮਜ਼ਹਬ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇਗਨੋਰ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਸਾਧਤ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਤਹਿਕੀਕ ਕੀਤੀ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਬਜ਼ਾਤੇ ਖੁਦ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮਕਾਲਾ ਸੀ PhD ਵਾਸਤੇ, ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਡਾਕਟਰੇਟ ਦੀ ਡਿਗਰੀ ਮਿਲੀ ਹੈ, ਔਰ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਤਾਬੀ ਸ਼ਕਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਇਆ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਔਰ ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੌਸੀਕੀ ਸਿਖਾਉਣ ਔਰ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਵਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਰਸਨਲੀ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਅਹਿਸਾਨ ਹੈ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਨਸਲਾਂ 'ਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਨਸਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਫੇਸਬੁੱਕ, ਇਹ ਵਟਸਐਪ ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਦੂਸਰੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ 'ਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਦਗਮ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਕੋਨਸਨਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਟ ਇਜ਼ ਜਸਟ ਫਿਊ ਸੈਕਿੰਡਸ। 5 ਸੈਕਿੰਡ ਦੇ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਚੈਨਲ ਚੇਂਜ ਕਰ ਦਿੰਦੇ, ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਨਸਨਟ੍ਰੇਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਾਬਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁਣ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਪਤਾ ਕਰਾਂ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਸਾਰੇ ਚੈਨਲਾਂ 'ਤੇ ਇੱਕੋ ਖਬਰ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਮੁਖਤਲਿਫ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਕਦੀ ਜੀਓ ਦੇਖਣਾ, ਕਦੀ ਏਅਰਵਾਈ ਦੇਖਣਾ, ਆਦਿ ਕਦੀ ਕੁਛ ਦੇਖਣਾ, ਇੱਕੋ ਹੀ ਖਬਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦੇਖੀ ਜਾਣਾ। ਇਹੀ ਗੱਲ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਮੌਸੀਕੀ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਇੱਕ ਰਾਗ ਜਿਹੜਾ ਉਸਤਾਦ ਤਾਨਸੇਨ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਗਾਇਆ ਹੋਏਗਾ, ਔਰ ਉਹਦੀ ਅੱਜ ਦੀ ਇੰਟਰਪ੍ਰੀਟੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਅਮਾਨਤ ਅਲੀ ਫਤਿਹ ਅਲੀ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਰਾਗ ਸੁਣੀਏ ਉਹੀ, ਜਾਂ ਉਸਤਾਦ ਸਲਾਮਤ ਅਲੀ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸੁਣੀਏ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਮਾਜ਼ੀ ਤੋਂ ਕੱਟ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਇਹ ਉਸਦੀ ਕੰਟੀਨਿਊਏਸ਼ਨ ਹੈਗੀ, ਉਹਦੀ ਬੜਤ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਅੱਜ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਸਾਡੇ ਰਵੱਈਏ, ਸਾਡੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬਾਨ ਜਿਹੜੇ ਚੱਲੇ ਨੇ, ਐਸੀ ਲੈਗੇਸੀ ਔਰ ਐਸਾ ਇੱਕ ਸਿਲਸਿਲਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੁਨਕਤਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਔਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਔਰ ਮਾਸਿਸ ਤੱਕ ਇਹਦੀ ਰਸਾਈ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਔਰ ਕਿਤਾਬ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਿਹਤਰੀਨ ਨਮੂਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਿ ਹੋਰ ਵੀ ਲਿਖਣ ਔਰ ਇਸ ਕੌਮ ਨੂੰ ਵੀ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ, ਔਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਰਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਵਾਬਸਤਗੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਉਹਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰ ਸਕਣ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ, ਗੱਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੰਬੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਬਸ਼ਰਕਾ ਬਹੁਤ ਨੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ, ਸੀਨੀਅਰ ਸਭ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਐਵੇਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਬਕਰਾ ਹਾਂ ਜਿਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੁਛ, ਤੋ ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਫਰਮਾਉਣਾ। ਅਤੇ ਮੌਸੀਕੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ 7 ਸੁਰਾਂ ਦੀ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਫਰਦਰ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰੋ ਤਾਂ 12 ਸੁਰਾਂ ਦੀ, ਅਤੇ ਫਰਦਰ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੋ ਤਾਂ 22 ਸ਼ੁਰਤੀਆਂ ਦੀ ਮੌਸੀਕੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀ। ਅਗਰ ਇਹਦੇ 'ਚ ਸ਼ੁਰਤੀਆਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਨਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਮੌਸੀਕੀ ਦਾ ਉਹ ਜੋ ਟਰਾਂਸੈਂਡੈਂਟਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਲੈਵਲ ਹੈ ਉਹ ਅਚੀਵ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਅਟੰਗ ਮੌਸੀਕੀ ਸਾਡੀ ਨਹੀਂ ਗਈ, ਹੈਗੀ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰਤੀਆਂ ਲੰਘ ਕੇ ਗਏ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇੱਕ ਉਹਦਾ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਖਾਕਾ ਕਾਇਮ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਉਹ ਸ਼ੁਰਤੀਆਂ ਕੱਢ ਦਈਏ ਤਾਂ ਉਹ ਪਿਆਨੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੱਜਦਾ ਜਾਂ ਹਾਰਮੋਨੀਅਮ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੱਜਦਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮੌਸੀਕੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਅਤੇ ਮੌਸੀਕੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਲਾਫਾਨੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਅਰੂਜ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਲੈਵਲ ਹੈ ਉਹ ਅਚੀਵ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੂਹ ਅਤੇ ਮੀਡ ਦਾ ਮਿਲਾਪ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਕਾਰੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਵਾਬਸਤਗੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਕਸ਼ੀਦ ਕੀਤੀਆਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਸਾਲ ਤੋਂ ਇਨਸਾਨ ਦੇ
ਸਬਕੌਨਸ਼ੀਅਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਔਰ ਕਦੀ ਕਦੀ ਉਹਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਵੀ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿਤਾਬੀ ਸ਼ਕਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਦਰਅਸਲ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਦੀ ਸ਼ਕਲ 'ਚ ਹੈਗਾ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਨੂੰ, ਸਾਡੇ 'ਚ ਇੰਡਿਓਰੈਂਸ ਨਹੀਂ, ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਪੈਸ਼ੈਂਸ ਨਹੀਂ, ਪੇਸ਼ੈਂਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਬੈਠ ਕੇ ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਹੁਣ ਸੁਣ ਸਕੀਏ ਸਕੂਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਔਰ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ 'ਚ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਡੀਟੇਟਿਵ ਵੈਲਿਊਸ ਦਾ ਫੁਕਦਾਨ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਜਾਂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਨਚਾ ਦੇਵੇ ਅਤੇ ਜਾਂ ਸਾਨੂੰ ਫੜਕਾ ਦੇਵੇ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਦਾ ਮਜ਼ਾ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਜਜ਼ਬ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਦੀ ਹੈਗੀ ਰੱਖਦੇ। ਇਹ ਮਿਨਹਸੁਲ ਕੌਮ ਸਾਡੇ 'ਚ ਖਤਮ ਹੁੰਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਸਨਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਲੈਵਲ ਹੈ ਉਹ ਬਹੁਤ ਥੱਲੇ ਆ ਗਿਆ, ਸਿੱਖਣ ਦਾ ਅਮਲ ਜਿਹੜਾ ਬਿਲਕੁਲ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਿਹਨੂੰ ਕਦੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਵੀ ਉਸਤਾਦ ਦੱਸਦੇ ਨਹੀਂ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਤਾਂ ਉਸ ਅਸਾਤਜ਼ਾ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਨੇ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਗੌਰ ਕਰੋ, ਤੁਸੀਂ ਫਿੰਗਰ ਟਿਪਸ 'ਤੇ ਵੀ ਗਿਣ ਸਕਦੇ ਹੋ ਚੰਦ ਉਸਤਾਦ ਇਸ ਵਕਤ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਐਮੋਸਟਰੀ ਦਾ ਅਲਮੀਆ ਜਿਹੜਾ ਹੈ, ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕੌਣ ਖਤਮ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਇਹ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਅਹਾਤਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਇਹ ਹੁਣ ਕਿਤਾਬੀ ਸ਼ਕਲ 'ਚ ਹੀ ਰਹੇਗੀ ਕਿ ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਯਾਰ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਜੇ ਦੌੜਾ, ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਜੇ ਅਤੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕਿਕਲੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਈ ਦੀ ਅਤੇ ਗਿੱਧਾ ਇੰਝ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਫਲਾਣੀ, ਕੌਣ ਦੱਸੇਗਾ? ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਕਾਇਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਰਦਾ ਕਾਇਮ ਕਰ ਛੱਡਿਆ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਲਾਲ ਹਰਾਮ, ਮੌਸੀਕੀ 'ਚ ਵੀ ਹਲਾਲ ਹਰਾਮ ਤੁਸੀਂ ਲੱਭਦੇ ਹੋ, ਔਰ ਉਸੇ ਮੌਸੀਕੀ ਨੂੰ ਸੂਫੀਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਦਾ ਤਾਲਾ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਲਿਜਾਣ ਦਾ ਇੱਕ ਜ਼ਰੀਆ ਸਾਬਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਕਿੱਡੀ ਵੱਡੀ ਕੰਟਰਡਿਕਸ਼ਨ ਹੈ, ਡਿਵਾਈਡ ਹੈ ਨਾ ਸੋਸਾਇਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਵੀ ਕੁਡਨਟ ਬੀ ਟੂਗੈਦਰ ਆਲ ਆਫ ਅਸ ਐਜ਼ ਅ ਨੇਸ਼ਨ, ਅਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਅਲੂਫ ਹਾਂ, ਬਿਲਕੁਲ ਅਲੈਦਾ ਵਾਂ, ਸਾਡਾ ਫਿਊਚਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਰਹੇਗਾ ਅਗਰ ਕੁਛ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਰਿਜ਼ੋਲਵ ਕਰਕੇ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਚੱਲਾਂਗੇ। ਔਰ ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ ਖਿਆਲ ਕਿ ਅਸੀਂ ਰਿਜ਼ੋਲਵ ਕਰਨ ਦੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ 'ਚ ਅਜੇ ਹੈ, ਅਜੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਨੋ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਦੇ ਨਾਲ ਲੜ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਜੇ ਤਾਂ ਕਦੀ ਗਵਰਨਰ ਹੈ, ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਹੈ ਵੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਐਵੇਂ ਫਿਰੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਬਾਕੀ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ, ਸਾਡੇ ਮਸਾਇਲ ਹੋਰ ਨੇ। ਔਰ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਤਰੱਕੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤਾਂ ਐਕਨੋਲਜ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਆਪਣੇ ਅਸਾਤਜ਼ਾ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਮੁਹੱਕਕਾਂ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਰਾਈਟਰਸ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਾਵਿਸ਼ਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਕਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੀਤੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ? ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ 5 ਕਿਤਾਬਾਂ ਹੁਸੈਨ ਬਿਦਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਖਰੀਦ ਲਈਆਂ ਨੇ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕੌਜ਼ ਹੈ, ਇੱਕ ਅਰਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਠੀਕ ਹੈ ਰੈਕਗਨੀਸ਼ਨ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਪਹਿਚਾਣਿਆ ਜਾਵਾਂ, ਮੈਂ ਜਾਣਿਆ ਜਾਵਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕੌਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਰਫਾਏ ਆਮਾ ਵਾਸਤੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਇਨਸਾਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਦਾ, ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣ ਜਾਵੇ, ਔਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣੇ ਕਿ ਇਨਸਾਨ, ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮਿਨਹਸੁਲ ਕੌਮ ਔਰ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਫਰਕ ਪੈ ਗਿਆ ਪਿਛਲੇ 70 ਸਾਲਾਂ 'ਚ। ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੌਸੀਕੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਛੱਡਿਆ, ਅਸੀਂ ਮੌਸੀਕੀ ਛੱਡਦੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹਕੀਕਤ ਫਰਮਾਇਆ ਤੁਸੀਂ। ਔਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦੀ ਹਾਂ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਯੂਨਾਨੀ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ, ਦ ਨੇਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਡਿਸਟਰੋਇਡ ਵਿਨ ਇਟਸ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਇਜ਼ ਡਿਸਟਰੋਇਡ। ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਕੋਹਰੈਂਟ ਫੋਰਸਿਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਕਜਾ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਬਹਿ ਕੇ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਮੁਖਤਲਿਫ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਉਹਨੂੰ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰ ਸਕੋ, ਜਦੋਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਦੈਟਸ ਦ ਲੈਵਲ ਆਫ ਥਿੰਗ ਵਿਚ ਕੈਨ ਟੇਕ ਯੂ, ਵਿਚ ਕੈਨ ਟੇਕ ਯੂ ਆਫ ਤੁਸੀਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬਿਠਾ ਕੇ ਅੱਜ ਰਾਗ ਸੁਣਾ ਦੇਣਾ, ਇੰਨਾ ਹੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਜਿੰਨਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਕਹਿ ਲਓ। ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਫੋਨ ਚੈੱਕ ਕਰੇਗਾ, ਕਦੇ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦੀ ਬੈਲ ਵੱਜ ਜਾਏਗੀ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਘੜੀ ਦੇਖਣ ਲੱਗ ਪਏਗਾ, ਸਾਡੇ ਮਸਾਇਲ ਹੋਰ ਨੇ। ਔਰ ਇਹ ਇੱਕ ਮੈਡੀਟੇਟਿਵ ਇਲਮ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਵੀ ਮੈਡੀਟੇਟਿਵ ਹੈ। ਜਦ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਨਜ਼ਰੀਏ ਦੇ ਨਾਲ ਮੌਸੀਕੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣੋਗੇ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਇੰਜੋਏ ਕਰਨਾ, ਅਸੀਂ ਰਕਸ ਨੂੰ ਮੁਜਰਾ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਮੌਸੀਕੀ ਨੂੰ ਮਰਾਸੀਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਮੋਸਟ ਸੋਫਿਸਟੀਕੇਟਿਡ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਬੰਦਾ, ਆਪਣਾ ਆਹ ਸਿੱਧਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਡਾਂਸਰ ਆਪਣਾ ਹੱਥ ਸਿੱਧਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਦਿੰਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਫਰੋਈ ਕੰਮ ਸਮਝਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਬੁਰਾ ਕੰਮ ਸਮਝਦੇ ਹੋ, ਔਰ ਫਿਰ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਨਾਲ ਲੜਦਾ। ਸਾਡਾ ਆਦਮੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਨਾਲ ਲੜ ਰਹੇ ਹਾਂ ਐਜ਼ ਐਨ ਆਰਟਿਸਟ, ਇੱਥੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਜਿਸ ਕੰਮ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ ਉਹ ਕੰਮ ਕਦੀ ਪ੍ਰਵਾਨ ਨਹੀਂ ਚੜ੍ਹ ਸਕਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਲੱਖ ਕਿਸੇ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਦੇਖ ਲਓ, ਆਰਟਿਸਟ ਹੋਰ ਬੱਚ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਿਹਾ, ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹੇ ਨੇ ਆਰਟਿਸਟ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਜ਼ਤ ਸੀ, ਹੁਣ ਇੱਜ਼ਤ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਹੁਣ ਇੱਕ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਨੇ, ਚਲੋ ਇੱਕ ਪ੍ਰਿਵਿਲੇਜ ਹੈ ਕਿ ਯੰਗਸਟਰਸ ਆਰ ਵਰਕਿੰਗ ਐਂਡ ਦੇ ਆਰ ਜਸਟ ਮੇਕਿੰਗ ਦੇਅਰ ਨੇਮ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਆਰ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਵਟ ਅਬਾਊਟ ਪੀਪਲ ਹੂ ਹੈਵ ਬੀਨ ਡੂਇੰਗ ਫੋਰ ਜਨਰੇਸ਼ਨਸ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਨਸਲ ਦਰ ਨਸਲ ਇਸ ਕੰਮ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਹੈ
और उन्होंने कोई रैकग्निशन नहीं, उन्होंने माशरे च इज्जत नहीं है, तुम उन्होंने भैड़े नामा ना बुलाते हो तो फिर ता कोई मकाम नहीं है दुनिया के। मैं जो वैस कभी जाओ तुम पता लगता उ किसी बंद का ना हों जॉन जॉन स्मिथ, पता लगता लोहार का पुत्र है। दे आर प्राउड ऑफ दिन बैकग्राउंड एंड वाई कॉन्ट वी प्रोवाइड दिस प्रिवलेज टू आर आर्टिस्ट, साढ़े जोड़े आर्टिजनस ने जोड़े साढ़े मेहनत कश ने, असी क्यों नहीं उन्होंने इनाम दे सकते? क्यों अपना नाम फखर ना लवे कि यार मैं तरखाणा का काम करना, तरखाण इतने मुगल बन जाता है, इतने तुम देख लो साहब के लग पे लोग कौमां दे देख लो। दिस इज द डेप्रिवेशन ऑफ द सोसाइटी, है पूरी नस्ल जी तुम देख रहे हो ऐसी क्योस का शिकार हाँ, सानू फोर्स किया जाता है कि यार अपनी नस्ल बधाओ, मैं चेंज करो, ये अगर मियाँ ला लै, ये फलाना ला लै, ये सामने फलाना ला लै, दिस इज़ अ डायलेमा। और असी इस चीज़ से जब तक नहीं निकलेंगे असी कभी तरक्की नहीं कर सकते। अपनी पहचान, अपने अजदाद का काम और उसके नाल एक ताल्लुक और वास्ता जड़ा है वो इंतहाई जरूरी है। और माशाल्लाह साकिब साहब बजाते खुद क्योंकि मौसीकी को समझते हैं और किसी दौर शायद प्रैक्टिशनर भी रहे हो, तो आई एम रियली ग्लैड टू सी कि वो माशाल्लाह ऐसा उन्होंने अच्छा काम किया है कि जिंदगी दे जो साड़ियाँ जिंदगी घट रही होंगे फिर असी किताब लिखते हैं। असी जिंदगी के इब्तदाई दौर योजी किताब नहीं लिखते क्योंकि असी सारी जिंदगी का सफर तय करके जिहड़ियां महरूमियां ने असी जिहड़े मुआशरे दे विच क्रॉस देखे होंदा असी उन्हूं यकजा करने हैं और अपनी परसनैलिटी के हवाले जो डिफाइन करने हैं तो फिर साढ़े दिल पैदा होती कि यार मैं कुछ कह मैं कुछ दसा इन्हों कि मैं कि महसूस किया इस पूरी जिंदगी 60 साल 70 साल मैं कि महसूस करता रहा है। वरना असी सारे अगर तुम इन्ना किताब की एक्नोलेजमेंट और ट्रिब्यूट पेश कर बेहतरीन तरीका है कि उन्होंने पढ़ो कुछ सीखो, एक चीज़ सीख लोगे ना तुम तो शायद वो ताकि नस्लों चे ट्रैवल करना शुरू कर दे। दैट सोफिस्टिकेशन, दैट सटलनेस, इट विल टेक यू बियॉन्ड लिमिट्स। लेकिन अच्छ इब्तदा तो करो ना, किताब लवो और पैसों की लवो, तो उन लिखारी को लिखा भी लेंगे ने तो देंगे दे भी उन्होंने कुछ नहीं। मतलब कहते कि रिस्पैक्ट नीड्स टू बी पेड, पैसे पैसा वो वैल्यू डिटर्मिन नहीं कर सकता, लेकिन पैसा जरूरी जिंदगी जिंदा रहने वास्ते, बाइज्जत जिंदा रहने वास्ते पैसा जरूरी है। पैसा जरूरत तो ज़्यादा भी इंसान को ख़राब करता है। लेकिन जिहड़ी साहिब साहब ने बहुत खूबसूरत काविश की है, मैं उन्होंने मुबारकबाद पेश करना और अपने तमाम शुरका जोड़े ने उन्हों का शुक्रिया अदा करना कि उन्होंने मैं हौसले न सुने और मैं तक तो इजाजत चाहना। थैंक यू वेरी मच। बहुत बहुत शुक्रिया आसिफ जोई साहब, तशरीफ लिया स्टेज पे, आ जाओ आ जाओ तशरीफ लिया। आसिफ जोई साहब डायरेक्टर पिलाग ने साढ़े और तारियां तारियां बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू की थी फहीम मजहर साहब ने और उन्होंने अपनी गुफ्तगू बहुत सारे इश्यूज जड़े ने वो फ्रेम किए और सारे डिबेटेबल ने और सारे ते बड़ी ही भरपूर गल हो सकती है और परवा एक सैशन हो सकते ने। उन्होंने इन्ने को इशू फ्रेम किए ने और माशाल्लाह जाहिर है ये ऐसी फील्ड हैगी मौसीकी दी और ओदी कोई हद नहीं असी तय कर सकते। लेकिन नाल जिहड़ी शायरी की गल हो रही है वो उत्ते गल बिल्कुल होना जरूरी है कि शायरी का ये संबंध की है और किवें में और किदों तो वो जुड़त बनती है मौसीकी दे नाल शायरी की जुड़त किदों बनती है लफ्स की जरूरत। बड़ी खूबसूरत गल की फहीम मजहर साहब ने कि असल तो मौसीकी खुद एक जुबान है, लोगों तक पहुँचाने लफ्स की जरूरत पई कि लफ्स लै के लोगों को दसया जाए कि गल की हो रही है। मैं परवेज पारस साहब का इस हवाले नाल बहुत उच्च पद्धर से ना है, मैं उन्होंने दावत देना कि स्टेज पर तशरीफ लिया तो गलबात कर। जनाब परवेज पारस साहब, एक किताब साकिब साहब ने जिस तरह की लिखी अगर कुछ देर पहले मिलती तो बेहतर गल होंगी, लेकिन कुछ ना कुछ तो कहना पवेगा क्योंकि
ਮੁੱਖ ਕਿਤਾਬ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਆ ਕੇ ਦੇਖੀ ਅਤੇ ਸਾਕਿਬ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਹੀ ਇੱਥੇ ਦੇਖਿਆ। ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਸ਼ਾਇਰੀ, ਸ਼ਾਇਰੀ ਤਾਂ ਭਾਵੇਂ ਉਰਦੂ ਹੋਵੇ ਫਾਰਸੀ ਹੋਵੇ, ਸ਼ਾਇਰੀ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਰੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਕੇ ਉਹਦਾ ਤਾਲੁਕ ਜਿਹੜਾ ਮੂਸੀਕੀ ਨਾਲ ਜੋੜਿਆ, ਇਹ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਇਸ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਕਾਫੀ ਕੁਝ ਕੰਮ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਫਹੀਮ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ ਕਿ ਵੇਦ ਇੱਥੇ ਲਿਖੇ ਗਏ। ਤਿੰਨ ਵੇਦ ਜਿਹੜੇ ਸਨ ਉਹ ਪਹਿਲੋਂ ਲਿਖੇ ਗਏ, ਰਿਗਵੇਦ, ਅਥਰਵੇਦ ਅਤੇ ਯਜਰਵੇਦ। ਇਹ ਤਿੰਨੇ ਵੇਦ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹ ਕੁਝ ਜ਼ਾਬਤਾ ਹੈ ਜਾਂ ਤਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਮੁਆਸ਼ੀਆਤ। ਚੌਥਾ ਵੇਦ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦਿਨ 2-3-400 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ, ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਕੁਝ ਸੰਗੀਤ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ। ਢੇਰ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸੁਣੀਆਂ ਸੁਣਾਈਆਂ ਗੱਲਾਂ ਉਹ ਬਹੁਤੀਆਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਮ ਵੇਦ, ਸਾਮ ਅਚਾਨਕ PSALM ਸਾਮ ਜ਼ਬੂਰ ਦੀ ਕਿਤਾਬ, ਹਮਦੋ ਸਲਾਹ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਵੇਦ ਹੁਣ ਮਿਲ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਮੇਰੇ ਖਾਲੀ ਕੋਈ ਤਰਜਮਾ ਹੋਇਆ ਵੀ, ਇਹ ਵੇਦ ਤਾਂ ਸੰਸਕ੍ਰਿਤ ਵਿੱਚ ਲਿਖੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਮੂਸੀਕੀ ਹੈ ਇਹਦੀ ਉਹ ਸਾਮਵੇਦ ਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਕਈ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਰਾਗ ਤਾਲ, ਸਾਮਵੇਦ 'ਚ ਕੋਈ ਰਾਗ ਤਾਲ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ ਸਿਵਾਏ ਕੁਝ ਉਹ ਨਜ਼ਮ ਨੁਮਾ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ, ਹਮਦੋ ਸਲਾਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ। ਅਤੇ ਗੱਲ ਹੀ ਕੋਈ ਦੱਸ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕ ਉਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸੁਣੀ ਸੁਣਾਈ ਨੂੰ ਜਿੱਧਰ ਮਰਜ਼ੀ ਟੋਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਰਾਗ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਕੁਝ ਕਹਿ ਤੱਕ ਕਿੱਧਰੋਂ ਆਏ ਕਿੱਧਰ ਨਹੀਂ ਆਏ। ਲੇਕਿਨ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕਸੂਰ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਬੜਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ, ਇੱਕ ਦੌਰ 'ਚ ਕਸੂਰ ਨੂੰ ਛੋਟੀ ਗਵਾਲੀਅਰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਉਸਤਾਦ ਛੋਟੇ ਗੁਲਾਮ ਅਲੀ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਵੀ ਕਸੂਰ ਨਾਲ ਸੀ। ਤਾਨਸੇਨ ਨੂੰ ਅਕਬਰ ਨੇ ਰੋਏਵਾਲ ਦੇ ਕਰੀਬ ਕਸੂਰ ਹੀ ਜਾਗੀਰ ਦਿੱਤੀ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਬਦਰੂ ਜ਼ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇਖ ਕੇ ਆਏ। ਉੱਥੇ ਤਾਨਸੇਨ ਦੀ ਬੌਲੀ ਸੀ, ਬੌਲੀ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਹੁੰਦੀ ਜੀ ਖੂਹ ਦੇ ਕੋਲ ਕਰਕੇ, ਹੁਣ ਉਹ ਅੱਧ ਟੱਟੀ ਜੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਬਣਾਇਆ ਨਹੀਂ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਸ਼ੇਰ ਅਤੇ ਮੂਸੀਕੀ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲੋਂ ਨਾਲ ਹੈ, ਲਫ਼ਜ਼ ਦੀ ਹਰਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਮੂਸੀਕੀ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਲੈ ਅਤੇ ਸੁਰ ਨਾਲੋਂ ਨਾਲ ਜੁੜਦੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਸਾਨੂੰ ਫਹਿਮ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਰਹੇ, ਬਾਕੀ ਵੀ ਕਰਨਗੇ ਵੀ ਕਿਤਾਬ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ MBBS ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਕਰਦੇ ਨੇ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਜਾਣਦੇ ਨੇ, ਬੜੀਆਂ ਢੇਰ ਕਿਤਾਬਾਂ ਪੜ੍ਹਨੀ ਪੈਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਕਿੰਨੇ 5-6 ਸਾਲ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਰਾਤ ਦਿਨ ਪੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਕੇ। ਅਤੇ ਇਹ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਬੜਾ ਵਕਤ ਜ਼ਾਇਆ ਕਰਨਾ, ਪੈਸੇ ਵੀ ਜ਼ਾਇਆ ਕਰਨੇ, ਕਿਤਾਬਾਂ ਖਰੀਦਣੀਆਂ। ਬੰਦਾ ਕਿਸੇ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲ ਬਹਿ ਜਾਏ ਅਤੇ ਦਵਾਈਆਂ ਦੇਣੀਆਂ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਕੀ ਗੱਲ, ਠੀਕ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਗਲਤ ਹੈ? MBBS ਕਰਨ ਦਾ ਕੀ ਫਾਇਦਾ? ਉਹ ਡਿਗਰੀ ਹੈ ਨਾ, ਕਿਸੇ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲ ਬੈਠੋ 5-6 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਬਦਲੇ ਡਾਕਟਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਦਵਾਈਆਂ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ, ਕੀ ਗੱਲ ਬਦਲ ਸਾਹਿਬ? ਚਲੋ ਜੋ ਵੀ ਲੋਕ ਤੇ ਉਹ ਕੈਮਿਸਟਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਡਾਕਟਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸਾਡੀ ਮੂਸੀਕੀ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿਤਾਬਾਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ। ਜਿਸ ਇਲਮ ਦੀ ਕੋਈ ਕਿਤਾਬ ਨਹੀਂ, ਬੁਨਿਆਦ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਡਾਕੂਮੈਂਟੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ। ਅਲਬੱਤਾ ਇਹ ਦੋ ਸ਼ੋਬੇ ਨੇ,
कि इल्म ते अमल जिन्ना को वक्त लगता है ये मुसीकी च सीखण दा रियाज करन दा उस्तादों को लैण दा वो जाहिर वो अपनी जगह है। मतलब फनकार जेड़ा है वो किताब किसा लिखे, किताब लिखण वास्ते बड़ी तहकीक बड़ा रियाज ढेर किताबां पढ़ के विचों कुछ अर्क कढ़ना पैदा है अगर कुछ अच्छी किताब बने तो। भातखंडे का नाम मेरे ख्याल सारे लोग कुछ ना कुछ जानते होंगे। 19वीं सदी के शुरू का बंदा सी जिहदे सबबों तुहाडी मुसीकी खलोती। पहली बारी हुण अफसोस है कि भातखंडे की किताबां हिंदी च ने तो लोग उहदे बारे भी जिक्र करदे ने जिन्हां कदे ना हिंदी पढ़ी ना भातखंडे की किताब वेखी। सब तो पहले भातखंडे ने किताब च यह जिक्र किया उत्ते राग का टाइटल लिखे उनवान एमन थले लिखे कल्याण ठाट का राग है वादी सुवादी ओदी अरोई मरोई कोई ना कोई बंदिश वरना यह सारा काम डुबडबा जाना। भातखंडे खुद जिस तरह हूँ मुश्किल जहाँ कहते लोग दसते नहीं उस वेले एदू ज्यादा मुश्किल से भातखंडे लिखता है। वो कहते मैं एक राजे को गया और कोई की किताब सी वो कह लगे मैं क्या कि जरा दिखा दो। तो राजा कह लगा एक किताब तू वेख के कितने याद ना कर लें ये दो दिन ये बकायदा इंजी लिखे क्योंकि साडे को किताबा मौजूद ने तो तू कि छाप दिता तो इल्म साडा बाहर निकल जाएगा। तो कहते मैं नहीं चाहता कि जीडिया मेरे को किताबा ने राजा कह छप जा। 19वीं सदी तो पहला वो मुसीकी दी किताबां नूं ग्रंथ कहा जाता सी वो सारे ही जड़े ग्रंथ संस्कृत जबान च लिखे हुए और वो नज़म दी शक्ल च लिखे ने कोई समझ नहीं आती की गल है तो की कहानी। कई किताबां दे नाम ने संगीत रत्नाकर नाटशास्त्र वगैरह काफ़ी किताबों के नाम। भातखंडे चूंकि बी ए एल एल बी सी संस्कृत पढ़िया सी पहले उन्हें मराठी च किताबा लिखिया वो चार किताबा जड़िया ने थ्यूरी दिया कुछ 3500 सफा 6 किताब जेडे वॉल्यूम ने उहदे च घरानेदार लोगों को उस दौर जेडे लभे वो दसते नहीं सन। भातखंडे ने चलाकी यह की कि नवाब रामपुर का शिगिरद हो गया मुसीकी गंडाबंद शिगिरद हो गया वो इसलिए जरिए नवाब दे उस्ताद दसन लग पे मुहम्मद अली खान साहब वजीर खान साहब उन्होंने को बंदिशा याद करके वाजे दे बह के उन्होंने नोटेशन की उर्दू च तो 6 वॉल्यूम 1875 बंदिशा लोगों तक पहुँचाइया जड़िया कि हिंदी मौजूद ने असं बड़ी देर तो लगे हाँ कि उर्दू च हो जाए। किताब तो बंदिश तो नहीं निकलती ना राग बन सकता कोई भी बना सकता अलबत्ता एक हिस्टरी जी कई बार अं भुल जाते हाँ किसी भी राग का ठाठ किसी भी बंदा आता भुल जाता है वह वादी सुवादी जेन चाहता अच्छा माँ सी कि पास पास ही किताब वेख ली जाती। किताब प्रैक्टिकल तो नहीं दसती लेकिन एक डॉक्यूमेंटेशन है क्योंकि साड़ी जो नोटेशन सिस्टम है वह वैसटर्न वागर का तो नहीं है लेकिन फिर भी वो उन्होंने बंदा अगर चाहे तो हल हो जाता है। गायकी तो अपनी जगह है लेकिन फिर भी हूँ कोई बंदा पूछे जी अमीर खुसरो कौन सा हूँ कई बार तो असं भुल जाते हैं उसके वास्ते किताब की जरूरत पेश आती है कि अमीर खुसरो उन्होंने हिस्टरी या किसी भी जो भातखंडे का जिक्र कर रहे हैं तान सन कौन सन उन्होंने किहड़े राग बनाए ताल बनाए बंदे इंसान होता बंदा भुल गया होता तादी तो कई रागों के ना बदल गए कई चीज़ा
सीना भी सीना अलबत् कुछ चीज़ा आदिया ने को उन्होंने असी एक सिलसिले च लैके आने तो भात खंडे के दौर च मैं तुम तो दसिया ना तीन उर्दू दिताबा से बस जड़िया के बाकायदा थ्यूरी नहीं दसदिया उस तो बाद भात खंडे ने पहली बार उस सिस्टम चुन लिया था वह खुद दसता भात खंडे कहता काम सारा हनेरे च सी जिथे लोग कहते ने खान साहब नहीं दसते भात खंडे जाहिर हिंदू सी ना वो खुद कहता है कि पंडित ने काम खराब किया तो मुसलमान के जरिए मैं ये काम लैके संभालिया हूँ गल लंबी हो जाएगी प्रैक्टिकली भी कुछ चीज़ा ने टैक्निकली मुसलमान घरालेदार गायकों ने दतियां तो भात खंडे ने ढेर ही मुसलमान घरानेदार गायकों की तारीफ करी गया खुद भी तो काम शुरू तो छुपाण छुपाण का जा रही थी जब काम मंदिर ची उदों भी पुजारी दसते नहीं सन तो खून चूंकि किताबं लिखिया जा रही देखो बदर साहब ने कुछ 13 किताबं जिन्हें दो तीन उन्होंने छापिया ने कुछ लिखिया भी ने 3-4 किताबं मैं भी लिखिया लेकिन असी किताब लिखण च भात खंडे की किताबा मेरे को सन 74 तो पही किताबं बिचो अपने मतलब कभी कुछ ताई वेखनी कुछ मैं पिछले दो साल हो गए ना जो टोड़ी की रवायत लिखी तो भात खंडे की किताबा फोल लिया तो पता लगे सन तो थ्यूरी भी चज नहीं आती ये इस वक्त दर्शन लिया कि कोई भी काम सिस्टमैटिक जिंदगी तक ना किया जाए वो पता नहीं चलता किनिया ही बुनियादी टेक्निकल जो चीज़ा ने वो भात खंडे के जरिए वेख्या होर कोई गल ही नहीं संस्कृत असी नहीं पढ़े वो संस्कृत के श्लोक जड़े ने उन्हां च राग टैक्नीक नहीं असी संगीत भात खंडे के जरिए वेखदे हूँ बंदा वेखे तो ताते नूं रात दिन पढ़े है अजे भी टेबल ते पईआं किताबां भी की कहन लगे पैरों च की होना जो उस वेले दे उस्ताद ने एक राग का जिक्र करदे आ कई लोगों ने वाक्य दसी जिहड़ा फलां जगह इस राग ते झगड़ा हो गया ऐ हो गया ते किताब लिखनी जरूर चाहीदी है लेकिन मेरा ख्याल यह वे कि अगर किताब कुछ मशवरिया नाल लिखी जाए कुछ लोगों ने सवालों के जवाब देंद की औखत ने कई रागों की मुश्किलात ने क्योंकि राग पढ़िया तो कोई भी राग नहीं आता एक राग लिखे मारवा किताब च लिखे है अगर असी कन्नू राग मेरी नज़र च इख्तलाफ भी हो सकता लोगों सिर्फ राग उ ने जेडे कन्नी सुन के ते सुस्तादा को सीख के फिर उन काफ़ी देर बाद लिया तो फिर वो राग होंगे ने कोई राग ये नहीं बनता कि फलाने ठाठ वादी सुवादिक ये इकलब है जबानी मैं भी कहता कि एमन कल्याण ठाठ का राग है कंधार वादी निखास वादी तो मैं कोई कोई गाओ वो कुछ होर हो जाता इस वक्त दोवे कब जड़े ने कई साढ़े गायक वो कहते किताबा पढ़नी जी फजूली काम है ये नहीं वो अपनी जगह किताब लिख और फॉर्मल जड़ा है उन्होंने दिन रात अपने काम च वक्त लाना चाहिए किताब लिखने वाले अपनी जगह मेहनत करनी चाहिए दिन रात साकिब साहब की मैं किताब ये देख के वापस आने खास तौर पर उन्होंने जो लिखे कि पंजाबी शायरी वो जाहिर लोग कम लोगों की शायरी तो लोग मसीकी तो कम अगे टुरद जिन्हों लोगों ने शुरू च कुछ तुना ओलापियां गाइया वो जड़े माहिर लोग सन उन्होंने उन्होंने रागों के ना रख दिते होर अरोइया मरोइया की शक्ल च ठा ठा च लहदा मंशा बनाईया गई तो उन्होंने बड़ा वड्डा कदम है कभी कुछ देर पहले किताब मिली होंगी उन्हें कुछ पहलू मैं ऐसे वेखे ने जिड़ी कि उन्हें शायरी के नाल नाल राग ठाठ होर चीज़ा टैक्निकल चीज़ों की वजाहत की
तो वेख के होर उहदे बारे गल की जा सकती सी, लेकिन फिर भी बहुत वड्डा कदम ही। फिर खास तौर पर किताब उन्हें पंजाबी च लिख ली थी, क्योंकि मेरी उन्होंने मुलाकात फोन हुई। सारा काम बहुत अच्छा है, तो सुनिया कि आप भी गाँवते रहे ने, तो किसी लिए मौका बने सुनिया भी जा सके, है ना। लेकिन फिर भी एडी एडी मोटी किताब लिखनी, जिथे शायरी की उन्हें मिसाल दतिया ने कि उरूज का जिक्र करद भी उन्होंने मातरिया च गिण का भी, तो बड़ा वाला काम है। फिलहाल इदारे का भी बड़ा काम है कि यहोजे तकरीबा सूर असद वो करते हैं, तो इन का भी बड़ी वीडी गल साकिब साहब का कि अल्लाह करे कि होर लिखते रहन तो काम बढ़ता रहे। तो बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया परवेज पारा साहब। हम मेरे को दो शख्सियात ने, एक उचेचे पुराने ने साहिब सदर ने, लेकिन उस तो पहले मैं कहना असी सादत अली साकब साहब को गलबात सुनीए, तो नाले इन्हों गा के भी सानू कुछ सुनाएंगे। जनाब डॉक्टर सादत अली साकब आज की तकरीर के लाड़े। जनाब डॉक्टर साकब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टेज पर तशरीफ रखते हुए उस्ताद मोहतरम, आज दी महफिल दे सदर जनाब उस्ताद बदरुज़्ज़मान साहेब, जनाब उस्ताद हामिद अली खान साहब उचेचे परौने आज दी महफिल दे, और पारस साहब, परवेज पारस साहब, शान साहब, जनाब आसिम साहब, और मज़र फहीम मज़र साहब, और जनाब खाकान हैदर गाजी साहब तशरीफ लियाए हुए मुअज़्ज़ज़ मेहमान परौने, अज़ीज़ तलबा व तालिबात, सारिया नू मेरी तरफों अस्सलामु अलैकुम। ख़ास तौर पर मैं डॉक्टर सुगरा सदफ साहबा का और इदारा पिलाक का दिलों और जानों शुक्र गुजार हाँ, जिन्होंने अज दे इस मेरी किताब के हवाले नाल तकरीब मुनक्कल की और मैनू ये इज्जत बख्शी। यकीनन मेरे वास्ते बहुत माण की गल है। बहुत सारी गल्लां हो चुकियां ने किताब के हवाले के नाल, किताब की जो मैं कोशिश थोड़ी जी की है उस हवाले के नाल, मैं तो बस यही अर्ज़ करांगा कि सब मैं तो शुक्रिया ही अदा करना है अपने आने वाले तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का, क्योंकि बड़े बड़े महान उस्ताद अज की इस महफिल तशरीफ रखते हैं। मौसीकी का जेड़े समुंदर ने मौसीकी बारे सारा कुछ जानते हैं। असी एक तालिब इल्म हुन्ने आ मामूली जाए, और लिखना साड़ा काम है, और जिन्ना को असी समझने मौसीकी अपने जहन के मुताबिक उहदे मुताबिक मैं ये लिखिया एक किताब दे विच। मैं चुके पहले डॉक्टर नबीला साहबा भी फरमा रही सन के मौसीकी दे घराने दे नाल, घराना तो नहीं, मतलब असी ये अर्ज़ करांगे कि छोटा जिहा सैटअप कह सकते हैं कि इतने बड़े घराने तशरीफ फरमा ने, उन्हां सामने साड़ी कोई हैसीयत नहीं, असी एक तालिब इल्म हाँ इन्हां सामने। यकीन जदों तक मौसीकी का ताल्लुक है, अल्लाह पाक ने मैं कुरान पाक फरमाया है कि चंद सूरज और सितारे एक खास मुकर्रर रस्ते उत्ते सफ़र करते हैं। इस तो ये राज खुलता है कि कायनात जिहड़ी है इन्हों अल्लाह ताला ने एक खास तरतीब के नाल बनाया है। और फीसा गौरस ने बड़ी देर पहले उन्होंने ये मौसीकी का ताल्लुक भी फिजिक्स के नाल मैथमैटिक्स के नाल जोड़िया। उन्होंने कहा सी कि कायनात पूरी दी पूरी जिहड़ी है इहदा वजूद एक हिंसे उत्ते कायम, और इहदे विच कोई शक नहीं। हिंसे तो मुराद असीं उही तरतीब व तहजीब लवांगे जिहदा जिक्र कुरान पाक ने कीता कि सारी कायनात एक तरतीब के नाल बनी हुई है। अल्लाह ताला जदों इंसान बच्चा माँ के पेट विच हुंदा है, पहले वह बेजान हुंदा है, बाद विच अल्लाह ताला अपनी कुदरत एक हामिला दे नाल उहदे विच जान शामिल करदा है, हरकत शुरू कर दिंदा है बच्चा। वो हरकत जिहड़ी है उहदा एक एक पहलू एक एक अंग जिहड़ा है वह कुदरत दे मिथे हुए असूलों तो अगे पिछे नहीं हो सकता, उसे निदम किया जाता है। और जो बच्चा दुनिया में जहूर पाता है तो फिर वो एकदम आवाज़ कड़ता है, रोंद है, उतों ही मौसीकी की इब्तदा हो जाती है। इस तरह आवाज़ और रिदम दोनों मिल जाते हैं। मैं समझना रिदम जोड़ा वो तो मौसीकी की भी माँ है कि उस तो बगैर मौसीकी कामिल नहीं हो सकती।
तो अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया है और वो ही इन्होंने सारिया चीज़ों का मतलब ये बारे में समझता है, ये बारे गौर व फिक्र करता है। मैं इस किताब के अंदर मैं पहले अर्ज करांगा इनू जो मैं लिखन लगा वा मेरे को मकाला जिस वेले आया है तो उस वेले मेरे सामने ना उर्दू विच ना पंजाबी विच ऐसा कोई हवाला मौजूद नहीं सी कि जिस तो मैं मदद ले सकता कि मैं किस तरह ये तरतीब दवा। डॉक्टर इस्मतुल्ला जाहिद साहब साढ़े सबका चेयरमैन मेरे निगरान सन, तो मैं मुख्तलिफ दोस्तों को जाता रहा, उस्ताद बदरू जमान उन्होंने को भी, नजम हुसैन सैयद साहब और दीगर गुलाम हैदर खान साहब, उस्ताद गुलाम हैदर खान उन्होंने नाल रबते, वजीर अफजल खान साहब उन्होंने नाल। तो फिर मैंने खुद ये हिस्से जोड़े बनाए, पहले हिस्से के लोग गीत शामिल किए गए क्योंकि लोग गीत ऐसे गीत ने जिहड़े साडी फितरत का इजहार ने, इंसानी फितरत जिहड़ी है वह उन्हों जाहिर करते हैं। जिस तरह अपने शान साहब गल कर रहे सन कि इस तो पहले इंसान जो को लफ्ज़ भी नहीं सन, वो वैसे ही आवाज़ा के जरिए एक दूसरे को अपना नुकता नज़र बयान करता सी, और माहिर लिसानियत दसते ने कि पहले पहले इंसान को जुबान होंगी नहीं सी, इशारिया नाल गल करता सी या हाओ हू के जरिए। जिस तरह तलबा बैठे ने मैं दसना चाहना कि हुण भी जदों असी तुसीं मैच वेख रहे हुंदे आ कि आखिरी गेंद साडा आखिरी खिलाड़ी है और स्कोर भी जनाब 3 बनाना है, बैट्समैन नहीं बॉलर आकर ते खड़ा है, आउट हो गया तो असी हार गए, सह रोके होंगे ने, जिस वेले जनाब शाट लग जाती है चौका जा रहा होंगे है तो असी हू करके आवाज़ कर दें, सारे उस वे लफ्ज़ कोई नहीं अदा करते, वो हू ही साड़ी खुशी का इजहार होंगे है। तो असल तो जिस वेले इंसान के कोई लफ्ज़ नहीं सन तो कहा जाता है कि इंसान हाओ हू के नाल ही अपनी खुशी का इजहार करता है, और खुशी के मौके पर इंसान ना सिर्फ हाओ हू करता है बल्कि एकदम वह जिसम थरकन लग पैंदा है, पैर उठ जाते हैं जिन्हों असी डांस या नाच आखते हैं। ये नाच और गाना सारा कुछ इंसान की फितरत का हिस्सा ने, और इस पर रिसर्च करदे होया मौसीकी वाल जिस वेले मैं आया मौसीकी उत्ते रिसर्च शुरू की तो मेरे सामने एक होर पहलू भी है सी कि मौसीकी जिहड़ी है वह उन्होंने जायज़ नहीं कही, साढ़े उलमा साढ़े दीन जायज़ नहीं करार देंदे सन, इससे भी मैं रिसर्च की अपने उलमा इकराम को पढ़िया तो अलहमदुल्ला साढ़े ऐस हिंद धरती दे हज़रत शाह अब्दुल हक मुहद्दस दहलवी वह आलिम ने कि इस वेले साढ़े चार मसलक बड़े जड़े ने, मसलके अहले हदीस, मसलके देवबंद देवबंद, मसलके बरेलवी और मसलके शिया, ये सारे ही उलमा तुसीं इन्हां दी किताबां पढ़ो तुहानूं इस सारियां किताबां विच शाह अब्दुल हक मुहद्दस दहलवी का इंतहाई एहतराम और उन्हां दे हवाले जात सब लैंदे ने, उन्हां दी तहकीक उन्हां दी रिसर्च इस कदर मुतबर हैगी। मौसीकी बारे भी आप दियाँ तहरीरां मौजूद ने, और उन्होंने बेटे साहबजादे हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने उस तो भी ज़्यादा दीन फिका और तफसीर मंतक फलसफा और उहदे बारे च उन्होंने कम किया, हदीस से भी कम किया, इस वास्ते मुहद्दस उन्होंने कहा जाता। शाह अब्दुल अज़ीज़ बारे ये आख्या जाता कि दहली के जिहड़े गायक होंदे सन उन्होंने किसी राग बारे अगर इख्तलाफ हो जाता सी तो वह शाह साहब के कोलों जाके ठीक करवाते सन कि जी इस पैरवी के कह रहे हैं आह सुर वादी है, दूसरे असी कह रहे हैं आह सुर वादी है, शाह जी तुसी दसो, तो शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दस दिल भी जरा दस देंदे सन कि नहीं ए सुर ही ठीक है, तो उन्होंने फिर सारे मान लेंदे सन, यानी उन्हों का मौसीकी बारे भी इतना दरक सी शाह साहब का। इस तरह एक गल दूसरी गल यह है कि फर्ज करो मैं चुके मौसीकी की हुरमत व हिल्लत ते थोड़ी जी गल हो रही, तुम किसी हाल में दाखिल हो तालिब इलम, तुम देख रहे हो एक तरफ तीन चार लोग बैठे गुफ्तगू कर रहे हैं, नौजवान बच्चे ने तुम कहते हो, दूजे पास कोई बंदा वो वाजा फड़ के उन्होंने गा रहा है, वो गिर्द भी दो बंदे बैठे ने, तुम सोच रहे हो कि यह तो मौसीकी है, इधर मैं नहीं जाना, ठीक है इधर गाना गाया जा रहा बेहतर है कि मैं इधर जावा गल सुन इन्हों दियाँ, तुम जहाँ गल सुन रहे हो वो जनाबे वाली कोई लतीफे सुना रहे हैं आपस में ही, और लतीफे अच्छे ने वो खराब ने उन्हें यानी इखलाक नहीं है, दूसरी तरफ तुम आवाज़ आ रही कान के उधरों केड़ी आवाज़ आ रही है, सास बज रहा है लेकिन आवाज़ आ रही है, कहे हुसैन फकीर निमाणा दुनिया छोड़ आखिर मर जाना, ओढ़ कम अल्लाह नाल मन अटकया बेपरवाह नाल। मेरा ख्याल है तुम आप उस महफिल च उठ के उस महफिल जा बैठोगे कि बेहतर है महफिल,
गोया मौसीकी जिहड़ी आ उहदे विच कोई उह तां इक सुर दा नाम है, उहदे विच हुरमत ओ हिल्लत जिहड़ी है उह तां जिस तरह भी है बाल पैदा हो गई, असल जिहड़ी जिहड़ा है उह गीत हुंदा है। गीत अच्छा और बुरा हो सकता है। और याद रखो साडा ज़ाहर है असीं मुसलमान हाँ, साडा दीन भी है, असीं अपने दीन नूं भी मानते हैं। साडे दीन दा इही है कि जिथे एक तां नंबर एक फहाशी आ जाए उत्थे मुसलमान रुक जाएगा फौर, और जिथे अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे मुखालिफ कोई गल होवे असीं उत्थे रुक जाणा। ठीक है जी, समझ गए ना? साडा साडी हद उत्थे तक आ। किसे शायर दा शेर है कि इस हवाले दे नाल के बस इससे आगे हद है खुदा और रसूल की, नादर रुको कि खत्म हद खासो आम है। जिथे खासो आम की हद खत्म हो जाए सानू उत्थे रुक जाना चाहिए। बहरहाल मैं अपनी किताब के हवाले के नाल यही अर्ज करांगा कि इहदे विच मैं जिहड़े तीन पोर्शन बनाए, नंबर एक लोक गीतां के हवाले के नाल, और लोक गीतां दे विच मैं चूंकि सारे गीत तो बहुत ज़्यादा ने, पंजाबी का लोक वरसा जिहड़ा है लोक गीत ने वो इतने ज़्यादा ने कि अगर उन्हां उत्ते काम करना शुरू कर दईए तो शायद इस तरह के कई मकालिया की जरूरत पड़े। सिर्फ गीतों उत्ते अगर काम शुरू कर दिए, साडे कोल इतने ज़्यादा गीत ने, उन्हां दीआं धुनां उन्हां तरज़ां इतनियां ज़्यादा ने। उस तो बाद अच्छा ये जिहड़े गीत ने इन्हां बारे एक गल जिहड़ी खुल के सामने आती हो कि पंजाब के लोग पैदायशी शायर भी ने ते पैदायशी गायक भी ने। वो किस तरह? याद रखो शायरी उदों हुंदी है जदों जबान दे विच लफ्ज़ मौजूद हों। साडी पंजाबी जबान सानू ये माण है, इतनी अमीर जबान है कि इहदे विच लफ्ज़ां की कोई कमी नहीं महसूस हुंदी। तुसीं अज तों कोई 30 साल पहले शादी उत्ते बैठियां माइयां ढोलकी नाल गीत गा रही ने, चार पाँच बाहरों बच्चे नौजवान जिहड़ा दुल्हा आए उहदे ताया जी आए ने, उन्हां दा नाम मुहम्मद हुसैन वड़ाइच आ, उन्होंने गीत विच मुहम्मद हुसैन वड़ाइच शामिल करके शेर बना लेना फिर बधी और उन्होंने गा रही ने। दूसरा आ रहा उहदा नाम जिहड़ा नबी बख्श, नबी बख्श का नाम लैता उस वेले उन्होंने, फिर बधी शेर बनी जा रहे हैं और जनाब तरस भी बनी जा रही और ढोलक नाल गाई भी जा रही है। ये साड़ी जुबान का कमाल भी है, जुबान की रिचनैस है जिहड़ी साडे शायर फिर बधी शेर बनाते हैं। नंबर एक। नंबर दो गायकी। गायकी के लिहाज न खिता है पंजाब अलहमदुल्ला जिहड़ा 5000 साल तो एक खिता आबाद है, ये इतना अमीर खिता है कि इत्थे एक पिंड दे विच कहिंदे ने ना जी एक हाल ही हल चला रहा है तो उहदी शादी हुई है नवी नवी बेगम नूं, जनाब उहदी भैण ने फड़िया नाल चला भी उत्थे रोटी लैके मुरब्बे मुरब्बा कहिंदे सी उदों मुरब्बे जाणा है, रोटी लैके जा रही है जनाब तो उन्हें देखा कि मेरी बीवी आ रही है, वो नक् के पाँदियाँ ने औरतं अक्सर उन्होंने लौंग कहते हैं, वह हल चला उन्हें बंद करता उस वेले धुप च खड़ा है तो उन्हें शेर बना लिया तेरे लौंग का प्या लिशकारा हालिया ने हल टक ले। फिर बधी मिसरे बने हुए ने लोग गीत जड़े ने, जज्बात का इजहार ने। एक माँ है बच्चा रात को जाग पिया है, उस वो दौर से कि एको ही कमरे सारे सौ जाते होंगे सन, एक पासे औरतों ने चारपाइया बिछाइया एक पासे बंदिया ने बिछाइया, एक ही हाल है। छोटा बच्चा रोन लग पाया माँ को फिक्र होंगी है दूसरे जाग जान, वो फौरन बच्चे चुकती है चुक के जनाब कमरे तो बाहर आ जाती, कोशिश करती परे जावा आहिस्ता आहिस्ता ला के उन्होंने कान के करीब जाके वो गाण लग पैंदी है अल्लाह तू वाली तू दिता है ते पाली तू। मैं समझना इस लोरी की जिहड़ी नफासत है, ये जिहड़ा इख्तसार है, जिहड़ी जामियत है, जिहड़े माने ने, जिहड़ा बरदस्तगी है, ये शायद किसी वड्डी शायरी विच भी ना हो सके। वो माँ बिल्कुल नपाड़े उन्हें अचानक कह दिता अल्लाह तू वाली तू दिता है ते पाली तू। तो ये पंजाबी जबान का कमाल जिहड़ा लोकगीतां च नज़र आता है। जिहड़ी साडी सूफियाना शायरी है क्लासिकी शायरी वो तो सारे जानते हैं कि बाबा फरीद जी तो लैके ख्वाजा गुलाम फरीद तक ये जिहड़ी साडी एक सूफिया शायरी की कतार है, ये इन्हों का बदल किसी होर जुबान में मौजूद है। ये सिर्फ शायर नहीं बल्कि बहुत बड़े मुफक्कर ने, फिलासफर ने, माहिर इखलाकियात ने, माहिर इंसानियात ने, जिन्होंने मुआशरे को अच्छा दर्स दिता, जिन्होंने मुआशरे को इखलाकियात सिखाई कि दुनियादारी तो तल्लक तोड़ के, यानी हसद बोगस तो वही करेगा ना, हेरा फेरी वही करेगा जिन्हें दुनिया ना तल्लक होवे, तल्लक तोड़ लाएगा अल्लाह ना तल्लक जोड़ लाएगा तो फिर वो किसी ना हेरा फेरी नहीं करेगा, किसी इंसान को धोखा नहीं देगा, झूठ नहीं बोलेगा। ये दर्स साढ़े सूफियाना शायरी में मौजूद है। उस तो बाद जदीद शायरी है, क्योंकि जदीद शायरी जी भी साडा आईना होंगी है, जिमें कहते हैं कि कदीम शायरी हूँ मीर तकी मीर सन उन्होंने दौर का यह मसला नहीं, अज के दौर का यह मसला है कि छोटे छोटे बच्चे
शायरों को बयान करता, मैं उर्दू शेर एक पेश करता कि वो कौन है जो इन्हें खेलने नहीं देता, ये कमसिनी में जो रोजी कमाने लगते हैं। ये मीर तकी मीर के दौर का मसला नहीं सी, अज का शायर वेख रहे अपने सामने छोटे छोटे बच्चों मजदूरियाँ करते हैं, उन्होंने हथौड़े चलाते हैं, बसा च पानी वेचते हैं, तो उन्होंने यानी ख्याल आता है कि यार इन्होंने बच्चों के हथों में किताबा होनी चाहिए ने, गेंद बल्ले होने चाहिए ने, इतने भारी थोड़े चला रहे। तो यह अज का शायर इस दुख दर्द को महसूस करता है। ये दुख दर्द सिर्फ गजल और नज़म में नहीं, मैं समझना साढ़े जोड़े गीत ने उन्होंने गीतों में भी सारा कुछ तुम्हें नज़र आएगा, साढ़े फिल्मी गीत। और अलहमदुल्ला एक होर माण है मैनू पाकिस्तान, जो मैं अपना पढ़िया है फिल्मी गीतों के हवाले आखिर तक काम किया, तो साढ़ा हमसाया जोड़ा है इस वेले मौसीकी बहुत अगे जा रहा है, इंडिया समझ फिल्म भी बहुत उच्ची है जी, मौसीकी भी बहुत अच्छी है, लेकिन जो गीत साढ़े पंजाबी शायर और पंजाबी मौसीकारा ने पिछले 75 साल के बना दिते ने, तुम यकीन करो एक एक गीत वर्गा इंडिया में कोई गीत कदे नहीं बन सकते, ना उन्होंने वर्गिया तरजा ना उन्होंने वर्गिया धुन जिड़िया कि उन्होंने गौरव फिक्र कर करके सोच विचार करके और वो गीत की है वो साढ़े कल्चर का हिस्सा ने। तो उस्ताद बदर उजमान साहब मेरे को एक दफा फिर अफसर साहब आए, मैं उन्होंने गल कर रहा सी, मैं क्या सर थोड़े गीत हालांकि लोग गीतों वर्गे ही होंगे ने, कोई उन्होंने फाश ही नहीं है। मैं क्या एक दफा का वाक्य है कि मैं चौक चो सौदा लैके छोटा जहा सा आ रहा सा, तो मैं थोड़ा गीत लगा हुआ सी सही होनी मेरे दिल का जाने वेखो नहीं मुख मोड़ गया जे, बड़ा मशहूर गीत उन्होंने, तो मैं खड़ा हो गया ना सौदा हाथ ही पकड़िया तो मैं गाने लग पाया नाल कहन लग, मैंने पता नहीं लगा कि वेले मेरे दादा जी पिछों आए ने, उन्हें सुनया गीत गा रहे मेरे एक लाइन च, चल दौड़ कर, मैं दौड़ गया जनाब घर ने, मैं डरदा नसया, तो एक दूसरा बाबा की होया पुछता, तो बाबा जी कहते हैं यहोजे गीत गाने ने इस तो दूरे कट्ठे ना हो, गीत गाने लग पे और जानी कह लग पी क्यामत नहीं आनी तो होर की आने, मैंने पिछाऊ की आवाज, यानी कि ऐसा जमाना साड़ा सी कि यानी शराफत इन्नी ज़्यादा होंगी सी उस समय बहरहाल गीता में, लेकिन असी जो तालबे लम्मा साढ़े या असी भी तालबे लम्मा मैं भी थोड़े सामने, असी गीत विचों भी कोई चीज़ अखज़ करनी है, अदब अखज़ करना है, असी उहदे विचों कोई माने वेखने कि वह कह की रहा है सबक की दे रहे, ठीक है जी। तो बस मैं ज़्यादा गलबात चुके असाज़ा कराम गल करे, तो मैं तो बस यही है कि एक बार फिर अपने इदारा पिलाक जड़ा है इसका बेहद शुक्रगुजार हाँ मोहतरमा डॉक्टर सोहरा सदफपुरा का, जिन्होंने यकीन ने खूबसूरत महफिल सजाई, मेरे जे तालिब इल्म को एक माण बख्शिया, और इदारे के दूसरे जड़े करता धरता ने जो दूसरे इदारा के मुंतजमीन ने उन्होंने सारे का भी बेहद शुक्रिया, और असाजा काम मेरे खुशी गए उन्होंने मेरे बारे गलबात भी की, और जोड़े मेहमान तलबा इकराम तलबा तलबात इन्हों का भी सब का शुक्रिया। तो मेरा ख्याल है हूँ मैं इजाजत लेकिन असाजा की इजाजत असं हाँ जी सिर्फ तालब इन आपस में मिल के गा लें, असाजा सामने गाना जरा बहुत मुश्किल होंगे ये जी एक ना ये मुकालमा है दो शेर ने और पुराना लोग गीत तर्ज भी यदि किसी ने इदा जिमें तेरे लौंग का प्यार शिकारा हाल ही आपे बना ले तर्ज भी यदि आपे बनी हुई है, कुछ उन्होंने गाने साढ़े पंजाब के रहन वाले ने मियाँ बीवी आपस में ही गलबात कर रहे जी शादी हुई उन्होंने कानू पवाइया ने बैठ कानू रखे है कानू पवाइया ने बैठ कान क्यों रखे आई बेड़ा तू टुर चले आए नौकरी इथे वसूगा केड़ा कानू पवाइया ने बैठ कान क्यों रखे आई बेड़ा कह रहे रहने नू पवाइया ने बैठ कान तेरे वसने नू बेड़ा मैं टुर चले आ नौकरी वीर वसूगा मेरा कानू पवाइया ने बैठ कान क्यों रखे आई बेड़ा ते कुड़ी कहती है वीरा ता तेरा को पत्तड़ा वेती लगदा ई मेरा वीरा ता तेरा को पत्तड़ा की लगदा ई मेरा
ਬਾਹਰ ਕੱਢੂਗਾ ਟੱਬਰ ਨੂੰ ਗੱਲ ਕੁੱਟੂਗਾ ਮੇਰਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਗੀਤ ਸੁਣਾਇਆ ਤੁਸੀਂ ਔਰ ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਵੀ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਅੱਜ ਦੀ ਤਕਰੀਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਉੱਚੇਚੇ ਪ੍ਰਾਹੁਣੇ ਨੇ ਮਹਿਮਾਨ ਖਸੂਸੀ ਜਨਾਬ ਅਹਿਮਦ ਅਲੀ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਜਾਣਦੀ ਹੈ, ਖੂਬਸੂਰਤ ਗਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਖੂਬਸੂਰਤ ਇਨਸਾਨ ਨੇ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਾਵਤ ਦੇਣਾ ਕਿ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਉਣ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਔਰ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ਜਨਾਬ ਅਹਿਮਦ ਅਲੀ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਪੜ੍ਹੀ, ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਸਾਰਾ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਦਰੀ ਦਰਦ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਗੁਜ਼ਰੀ ਕਿ ਸੰਗੀਤ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ਬਾਨ ਵਿੱਚ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੋਣ ਗਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖੀ। ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਵਕਤ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀਗੀ, ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਨਵੀਂ ਨਸਲ ਆ ਰਹੀ ਉਹ ਕਲਾਸੀਕਲ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਉਹ ਸਮਝ ਦੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਪਾਗਲ ਨੇ ਐਵੇਂ ਆ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ। ਮਤਲਬ ਦੇਖੋ ਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਇਦਾਰਿਆਂ ਦੇ ਹੁਣ ਪਲਾਕ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਕਰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ, ਮੌਸੀਕੀ ਦੇ ਸ਼ਾਇਰੀ ਦੇ ਹੋਰ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਿਰਫਾਂ ਨੇ ਫਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸਭ ਇੱਥੇ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਔਰ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜੋ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਲਿਖੀ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਰੀ ਦਾ ਅਤੇ ਮੌਸੀਕੀ ਦਾ ਚੋਲੀ ਦਮ ਦਾ ਸਾਥ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ 'ਚ ਉਤਾਰ ਕੀਤਾ, ਬੜਾ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ। ਅਤੇ ਸੁਰ ਦੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਲੈ ਸੁਰ ਦੀ ਗੱਲ ਬੜੀ ਅੱਛੀ, ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮਹਿਫਲਾਂ 'ਚ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸਮਝਾਉਂਦਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਹੈਗਾ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਛ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਡੇ ਗਾਇਕਾਂ ਨੂੰ ਬੁਰਾ ਲੱਗੇ, ਪਹਿਲੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹਦਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਨਹੀਂ ਸਮਝਾਇਆ ਲੋਕਾਂ, ਬਸ ਇਕਦਮ ਅੱਖਾਂ ਮਿਟ ਕੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਲੋਕ ਸੁਣਦੇ ਵੀ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਮਹਿਫਲ 'ਚ ਦੇਖਦਾ ਕਿ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਗਾਣਿਆਂ ਨੂੰ ਲਪੇਟਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਬਣੇ ਦੇ ਗੱਲ ਯਾਦ, ਮੇਰੇ ਦਾਦਾ ਜੀ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਹੋਈ ਲਾਟ ਦੇ ਤਾਂ ਉਹ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਉਂਦਾ, ਉਹਦਾ ਸਿੱਖ ਹੀ ਸੀ ਉਹ ਬੰਗਾਲੀ, ਉਹ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਵੀ ਬੜਾ ਸਮਝਦਾ ਸੀ, ਉਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਵਾਇਲਿਨ ਵੀ ਵਜਾਉਂਦਾ, ਉਹਨੇ ਜਨੈਦ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬੁਣਿਆ, ਉਹਦੇ ਲਾ ਆਪਣੇ ਲਾਟ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਜੀ ਬਹਿ ਚਾਹਦਾ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਪਾਓ, ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਅੱਛਾ ਤੁਮ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਠੀਕ ਹੈ ਬੁਲਾ ਲਓ, ਸ਼ੋਰਟ ਗੱਲ ਜੋੜਨ ਹੈ ਬੁਲਾ ਲਿਆ, ਹੁਣ ਅੱਧੇ ਘੰਟੇ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ, ਦਾਦਾ ਜੀ ਬੈਠੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਅੱਗੇ ਚਿਕਾਨੀਆਂ ਪਈਆਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਟੀਵੀ ਹੋਰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਅੰਦਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣੀ ਸੈਕਟਰੀ ਕਿ ਹਮ ਕੋ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ, ਜਿਹਨੇ ਕਿਹਾ ਨਾ ਦਾਦਾ ਜੀ ਤੂੰ ਦਾਦਾ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਗਾਉਂ ਵੀ ਮੈਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾਉਣਾ ਗਾਣਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਜਦ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਕਿ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਗਾਉਂ, ਉਹ ਸੈਕਟਰੀ ਉਹ ਤਾਂ ਉਹ ਘਬਰਾ ਗਏ, ਉਧਰੋਂ ਲਾਡ ਹੈ ਉਧਰੋਂ ਇਹ ਚੰਦੈਲ ਹੈ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਕੋਈ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਅੜ ਗਿਆ ਆਪਣੀ ਗੱਲ 'ਤੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸ ਗਿਆ, ਉਹਨੇ ਸ਼ਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸਰਕਾਰ ਇਸ ਬੰਦੇ ਕੋਲੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਨਾ ਜਿੰਨੀ ਕੁ ਖਰਾਸ਼ ਆ ਜਾਏ ਬੈਡ ਕੇ ਦੇ ਲੈ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਪੂਰੇ ਖਾਨਦਾਨ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਰਵਾ ਦਿਓ, ਅੱਛਾ ਤੂੰ ਲੜ ਦੇ ਕੇ ਆ ਅਤੇ ਤੂੰ ਫਿਰ ਕੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਊਗਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਲੈ ਆਇਆ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਛਾ ਚੁੱਕਵਾ ਦਿਓ, ਉੱਧਰੋਂ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਪੜਦੇ ਚੁੱਕੇ ਗਏ ਫਿਰ ਗਾਣਾ ਚੁੱਕਦੇ, ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਤਾਂ ਚਲੇ ਮੈਂ ਕਿਸ ਤੋਂ ਬੁਲਾ ਰਹਾ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੈ ਸਾਡਾ ਮੌਸੀਕੀ ਦਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਵੀ ਰਿਸਰਚ ਕਰ ਰਿਸਰਚ ਕੀ ਕਰਨੀ, ਕਿਤਾਬ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਲਿਖੀ, ਐਡੇ ਐਡੇ ਵੱਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਲਿਖਣੀਆਂ ਨੇ ਕਿਤਾਬਾਂ, ਅਸੀਂ ਬਲਕਿ ਆਪ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਫਾਇਦਾ ਵੀ ਚੁੱਕਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਜੇ ਗਾਣਾ ਸਿੱਖਿਆ ਹੈ ਨਾ ਅਤੇ ਇਹਦੇ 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 ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਨ ਨਾਲ ਵੀ ਕਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ, ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਜੋ
ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਫਾਰੂਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿ ਭੁੱਲ ਵੀ ਜਾ ਜਾਂ ਕਿਹੜਾ ਬਾਦੀ ਸੁਪਨੀ ਹੈ ਰਾਤ ਦਾ ਨਹੀਂ ਯਾਦ ਰਹਿੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਨਾ ਕੁਛ ਇਕੱਠਾ ਹੋਇਆ ਹੁੰਦਾ ਤਮਾਮ ਹੁਣ ਇੰਨੀਆਂ ਬਦਸ਼ਾਂ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਵਾਲਦ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਦੇਖਿਆ ਬੜੇ ਬੜੇ ਉਹ ਮੁਝੇ ਫਲਾਣੀ ਇਸ ਅੰਤਰਾ ਯਾਦ ਹੈ ਇੱਧਰ ਆਓ ਕੀ ਯਾਦ ਕਰੋ ਅਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੰਨੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਕਿਵੇਂ ਬੰਦਾ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਦੇਖ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਵੀ ਜਾਂਦੀਆਂ ਉਹ ਫਿਰ ਕਰੀਬ ਦੀ ਵਿੱਚ ਆ ਵੀ ਜਾਂਦੀਆਂ ਮੈਂ ਨਾ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਅਸਾਂ ਇਸ ਅੰਤਰਾ ਭੁੱਲ ਗਏ ਤਾਂ ਪਤਾ ਚੱਲੇ ਕਿ 6 ਦਿਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਉਹ ਯਾਦ ਆ ਇਸਾ ਹੁੰਦਾ ਇੱਦਾਂ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਲੈ ਸੁਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਮੈਂ ਫੀਲ ਕਰਦਾ ਬਲਕਿ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਕਾਇਨਾਤ 'ਚ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਕਿ ਲੈ ਸੁਰ ਗਾਣੇ 'ਚ ਬਾਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮੈਂ ਫੀਲ ਕਰਦਾ ਜੋ ਕਿ ਸਾਡੀ ਫੀਲਡ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਅਸੀਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿ ਇਹਦੇ ਅਸਰਾਤ ਕੀ ਨੇ ਨੁਕਸਾਨ ਅਤੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਇਹਦੀ ਫਾਇਦੇ ਕੋਈ ਕਹੇ ਕਿ ਇਹਦੇ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਪਤਾ ਉਹ ਤਾਂ ਸੈਨ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕਹਿ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਗਾਓ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਉਹ ਤਾਂ ਬਲਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਣਾ ਹੀ ਕੀਤਾ ਹੋਣਾ ਨਾ ਇੱਕ ਅੱਛਾਈ ਵਾਸਤੇ ਲੇਕਿਨ ਇਹਦੇ 'ਚ ਨੁਕਸਾਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਫਾਇਦਾ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮਹਿਫਲਾਂ 'ਚ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਸਮਝਾਉਣਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅੱਛਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਸੁਣਦੇ ਨੇ ਨਾ ਉਹ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਹਰ ਕੰਮ ਅੱਛਾ ਕਰਦੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਫੀਲਡ 'ਚ ਹੋਣ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਹੋਣ ਕੱਪੜਾ ਵੇਚਦੇ ਹੋਣ ਫਲ ਵੇਚਦੇ ਹੋਣ ਕੋਈ ਅਫਸਰ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਜੋ ਵੀ ਨੇ ਉਹ ਹਟ ਕੇ ਕਰਨਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਦੀ ਸਮਝ ਉਹ ਇੱਕ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰਨਗੇ ਇੱਕ ਰਿਦਮ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਕਰਨਗੇ ਉਹ ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਲੱਗ ਕੁਦਰਤ ਵੱਲੋਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਅਤੇ ਇਹ ਕਾਇਨਾਤ 'ਚ ਮੈਂ ਖੁਦ ਵੀ ਫੀਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਹਰ ਚੀਜ਼ 'ਚ ਲੈਸ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹ ਸੁਰਗ ਹੈ ਆਵਾਜ਼ ਇਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਇਹ ਦੂਸਰਾ ਸੁਰ ਹੈ ਇਹ ਗੋਰ ਸੁਰ ਹੈ ਇਸ ਹਰ ਚੀਜ਼ 'ਚ ਸੁਰ ਹੈ ਅਤੇ ਰਿਦਮ ਵੀ ਕਾਇਨਾਤ 'ਚ ਤਾਂ ਫਿਰ ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਮੈਂ ਨਾ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਜੋ ਫੀਲ ਕਰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸੱਸ ਸੁਰ ਨੇ ਇਹ ਕਿਸੇ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਨਹੀਂ ਬਣੇ ਇਹ ਕੁਦਰਤ ਵੱਲੋਂ ਉਤਰੇ ਨੇ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੇ ਤਲਾਸ਼ ਕੀਤੇ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਗਾਇਬ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਇਹ ਮੇਰੀ ਆਪਣੀ ਰਿਸਰਚ ਹੈ ਕਿ ਸੁਰ ਸਾਰੇਗਾ ਕੋਈ ਦੱਸੇ ਹੈ ਕੀ ਦੱਸੇ ਕੋਈ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਮੈਂ ਮਾਈਕ ਹੈ ਟੇਬਲ ਹੈ ਕੁਰਸੀ ਹੈ ਕੀ ਹੈ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਸਿਰਫ ਪਹਿਲਾਂ ਫੀਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਗਾਇਬ ਦਾ ਇਲਮ ਸਿਰਫ ਖੁਦਾ ਜਾਣਦਾ ਇਨਸਾਨ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਸਕਦਾ ਮੇਰੀ ਆਪਣੀ ਸੋਚ ਹੈ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿਤਾਬਾਂ 'ਚ ਹੋਵੇ ਕਿ ਸੁਰ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੇ ਬਣਾਏ ਨੇ ਤਲਾਸ਼ ਕੀਤੇ ਹੋਣਗੇ ਦਰਿਆਫਤ ਕੀਤੇ ਹੋਣਗੇ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਮੰਨ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਖੁਦ ਬਣਾਇਆ ਸੁਰ ਕਿਉਂਕਿ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਗਾਇਬ ਦਾ ਇਲਮ ਸਿਰਫ ਖੁਦਾ ਜਾਣਦਾ ਜਾਂ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪਿਆਰੇ ਨੇ ਉਹ ਜਾਣਦੇ ਅਤੇ ਇਹ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਮੌਸੀਕੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜੋ ਲੋਕ ਵੀ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕਰਦੇ ਨੇ ਖਾਮ ਖਾ ਇਹ ਲੋਕ ਆਪਸ 'ਚ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਕੋਲ ਖਿੱਚੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਈ ਦੱਸਣਾ ਕਿਉਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਬੜੀ ਨਫੀਸ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹੁਣ ਨਾ ਖਿਆਲ ਕਿ ਪਿਆਰ ਸੁਰ ਇਨਸਾਨ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਸੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹਿਮਾਨ ਮਿਲਾ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਇਹ ਤਾਂ ਬੜਾ ਕੁਛ ਬਣਾ ਦੀਏ ਅਤੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਰੱਖਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸਭ ਨੂੰ ਔਰ ਮੌਸੀਕੀ ਹੈ ਹੀ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਅਦਬ 'ਚ ਜੋ ਅਦਬ ਦਾ ਇੱਕ ਸਿਲਸਿਲਾ ਹੈ ਤੂੰ ਬੜਾ ਇਹ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਇਹ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਹਰ ਮਹਿਫਲ 'ਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਬਾਈ ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਤਦ ਫਿਰ ਉਹ ਸੁਣ ਵੀ ਲੈਂਦੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਕਿ 500 ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਪਈ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਕਿਸਮ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਮਾਹੌਲ ਤੋਂ ਉੱਠ ਕੇ ਜਾਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਲੈਣਾ ਹੁੰਦੀ ਹੁਣ ਦੇਖੋ 1000 ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਹੈ ਉਹ 'ਚ 5 ਬੰਦੇ ਸੁਣਨਾ ਨੇ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਐਂ ਜੀ ਨੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ 5 ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵੇਖਣਾ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਉਹ ਵੇਖਣਾ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੈਠੇ
तो पंजा का भी ख्याल रखते हैं कि उन्होंने भी कुछ टीका लगाना है, उन्होंने भी चुप कराना है, लेकिन ज़्यादातर जो लोग उधर उधर फिर सा ध्यान होंगे। तो बाकी एक अच्छी चीज़ है, किताबा ज्यादा जिन्हें भी आन घट ने कि जी सा जनरेशन उन्होंने पता लगे कि सुर की है, लय की है, राग की ने, इन्हों वक्त की ने, यह सारा कुछ लिखे बड़ा वर्जित। जो लोगों ने किताबा लिखी है मैं तो बड़ा खुश हाँ इस गल तो, और होनिया चाहिए ने और अगे भी आनी चाहिए। शुक्रिया जी। मैं अपनी कमर्शियल जी मेरी पंजाबी है मैं दोनों ही बुला लेना हूँ, मैं क्या करूँ हूँ ऐसे खलो के क्लासिकल वैसे बुरा लगता है। ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਜਿਹਾ ਸੋਹਣਾ ਹੋਰ ਲੱਭਦਾ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਜਿਹਾ ਸੋਹਣਾ ਹੋਰ ਲੱਭਦਾ ਨਾ, ਬੈਠੀ ਦਵਾਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਰੂ ਰੱਜਦਾ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਜਿਹਾ ਸੋਹਣਾ ਹੋਰ ਲੱਭਦਾ ਨਾ, ਤੇਰੀ ਯਾਦ ਸਤਾਵੇ ਰਤਨੀਂਦ ਨਾਵੇ, ਤੇਰੀ ਯਾਦ ਸਤਾਵੇ रात नींद नावे, दिने कांकुर लावे गल दस दंडा, मैनू तेरे जिहा सोहणा होर लभदा ना। बहुत शुक्रिया उस्ताद हमद अली खान साहब, सानू गीत सुना रहे सन, गुफ्तगू भी बड़ी अच्छी कीती उन्होंने। वैसे अजकल एज ए प्लेबैक सिंगर भी फिल्मों के गीत भी गाए ने इन्होंने, मैं पिछले दिन सुने ने, बहुत ही खूबसूरत गाए और लगता ही नहीं कि कोई क्लासिकल कोई है गा रहे हो, अभी प्लेबैक सिंगर ही लग रहे। हूँ मैं अज की तकरीब से जोड़े साढ़े है ने साहिब सदर जनाब उस्ताद बदरुज़्ज़मान साहब को दावत देना स्टेज पर तशरीफ लिया और सदारती खुतबात इरशाद फरमान। जनाब उस्ताद बदरुज़्ज़मान साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ਇੰਨੀ ਅੱਛੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੋਈਆਂ ਹਨ ਕਿ ਕਹਿਣ ਜੋਗਾ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ ਸਿਰਫ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੰਨੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕੀਤੀ, ਇੰਨੀ ਅੱਛੀ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖੀ। ਬੜਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਸਾਡੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ 'ਚ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲੋ ਕਰਮ ਨਾਲ ਇਲਮ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਇੱਕ ਬਿਮਾਰੀ ਚੱਲੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਤਾਬਾਂ ਲਿਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿਤਾਬਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੱਢੀਆਂ ਜਾ ਸਕੇ, ਟੀ ਵੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਆਮ ਚੱਲਿਆ ਹੈ ਔਰ ਉਹਦੇ ਮੂਜਦ ਵੀ ਕਰਾਉਣੇ ਦੇ ਲੋਕ ਨੂੰ। ਸਲਾਮਤ ਅਲੀ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਕਿਤਾਬਾਂ ਲਿਖਣ ਵਾਲੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਬੜੀ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਦਾ ਮੁਜ਼ਾਹਰਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਐਸੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਾ ਇੱਥੇ ਬੈਠਿਆ ਸੀ ਉਹਨੇ ਜਿਹਨੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਵਾਲਦ ਨੇ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖੀ ਯਾਰ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਆਪਣੇ ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢ ਲਿਆ ਸਾਰੀਆਂ। ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਇਹ ਜਿਮਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਸਿਰਫ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਸਾਡਾ ਮਾਹੌਲ ਕੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਨਵੀਂ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਕੀ ਦੇ ਰਹੀ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਨੇ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਲੜਕਾ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ। ਸਾਡੇ ਇਸ ਲਈ ਜਿੱਥੇ ਕਲਚਰ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿੰਨੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਬਾਕੀ ਸਾਰੀ ਕਿਤਾਬ 'ਤੇ ਕਰਾਂਗਾ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਕਲਚਰ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਲਕ 'ਚ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਸਿਰਫ ਜਰਾਇਮ ਜਨਮ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜੀ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਭਿਊਰ ਵੜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਮਾਂ ਨੂੰ ਬੋਰੀ 'ਚ ਪਾ ਕੇ ਅਤੇ ਜਾ ਕੇ ਸੁੱਟ ਆਇਆ, ਕੋਈ ਮਾਂ ਨੂੰ ਓਲਡ ਏਜ ਹੋ ਗਈ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਕਰਦਾ। ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਉਹ ਬੇਟਾ ਹੈਗਾ ਜਿਹਨੇ ਮੂੰਹ 'ਤੇ ਤਕੀਆ ਰੱਖ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਰਨਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਜਾਇਦਾਦ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਨਹੀਂ ਕੱਢਣਾ, ਉਹ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਮਾਈ ਕੱਢ ਉਹਨੇ ਪੈਸੇ, ਇਹਨੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਮੰਗਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਇਹਨੇ ਕਹਿਣਾ ਮੇਰਾ ਪਿਓ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਭੈਣਾ ਕਿਤਾਬ ਬੋਲਦੀ, ਕੰਮ ਬੋਲਦਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਸਿਰਫ ਲਿਖੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਲੋਕ ਕਿਤਾਬ, ਉਹ ਕਿਤਾਬ ਹੀ ਤਾਂ ਇੱਕ ਐਸਾ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਹੈਗਾ ਜਿਹਦੀ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮਾਲਕ ਦਾ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਦੇ ਇਲਾਵਾ ਮੇਰਾ ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਫੇਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਪੰਜੇ ਰੁਕਨ ਮੰਨਣਾ,
और आले नबी औलाद अली जुमान, क्योंकि उन्हें दिता है, क्योंकि उन्हें अल्लाह ने तेरे नमाज के लिख दिता है कि जब तक तुम दुरूद नहीं भेजोगे आले इब्राहिम के आले नबी औलाद सारे नबी की औलाद के उत्ते चुको तो नमाज ही नहीं होती। तो किताब ऐसी चीज़ है, तुम खुश नसीब आदमी हो कि अल्लाह ने तेरे हाथ की मुहम्मद से वफा तू ने तो हम तेरे है। ये तो अल्लामा साहब ने कहा ना, ये जहाँ चीज़ है क्या लॉ हो कलम तेरी है, लॉ तो कलम वो को उन्हें तो सबलैट कर दी है परवरदिगार ने कि तुम ये लिखो पढ़ो लिखो लोगों को शौर दो। डॉक्टर साहब इस बच्चे ने तुम तकिया रख के नहीं मारना, ना को पैसे वंडने ना को उन्हें जायदाद मंगनी है। तो जिसलिए असी दुनिया से नहीं होना ना, वो सिर्फ किताब बोली, वो मेरा प्यू सी, वो मेरा प्यू सी, वो कली किताब बोली जा रही, दुनिया बोलती उन्हें पढ़ पढ़ के। ऐनी जिनी किताब लिखे गालिब साहब ने वक्त पाया सन, ऐनी जिनी असं नहीं जानते गालिब साहब कौन सन, उनके बच्चे किन्ने सन, किन्ने विआह किए, की कर सन किए। वो अज तक 300 साल तो पिछले नहीं छड़ रही किताब। अल्लामा साहब ने चंद चार पाँच किताबा लिखी, वो हुण तक साडा पिछा नहीं, ये नहीं उन्होंने काम ही ऐसा किया है। तो तुम खुश नसीब आदमी हो और तुम मुबारकबाद के मुस्तहिक हो कि तुम ये काम किया, क्योंकि तुम इल्म नूं अगे वधा रहे हो। हुण आ जाती है, उन्होंने कहा जी शायरी तो पंजाबी का संबंध, पहली चीज़ सब तो पहला जिहड़ा खालक है जिन जरूरत सी, मैं अपने परवरदिगार को करो हा दर्जे माफ़ी मांगना क्योंकि मैं तो ओदी तखलीक हाँ। उन्हें कहा लम्बी अलिद व लम्बी उलद, ना मैंने किसी को जन्म दिया और ना किसी ने मुझको जन्म दिया, लेकिन मैंने तो उन्हें बनाया ना। वो तो उन्हें दोवें चीज़ा अपन पहले ख़त्म कर दती है, लेकिन अल्लाह ताला ने मैंने बनाया, मैं तखलीक हाँ, तो मेरिया शायरियाँ लाइब्रेरी सोचा थे कि तू मैंने बनाया तो मैं जिंदा रहने का भी हक। माँ के पेट च परवरदिगार ने जिस इंसान के जिसम च जान पैंदी ना, तो सब तो पहले दी लै सुरबात जाना है, उसका दिल धड़कना शुरू होता नरम, उसकी जिंदगी के आसार जिसे होंगे, जिसे कहते बच्चे की जान पै रही, पहले तो एक लोसड़ा नहीं छोटा जिना गोश्त तो लै उन्हें देती पहले, वो ही घनेरे कमरे से वो गुच्छा जहा हो के जो फिर रहा है चूजू व्डा हों बजा, क्योंकि उन्हें हनेरा देखा होंगे जिसल पैदा होंगे तो एकदम दुनिया की रोशनी देख जो चीखा मारद, चीख मारद नाल ही ग्रेड भी को व्डा या वो कान का फौरी तौर पर अगाम दे देते, जे अगाम नहीं देंगे ओ ला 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 आ हा कोटीन बजा लग पा वो छनी चो कोई भी चीज़, तो बच्चा पूरे चेहरे के नाल टल लेंदा पूरे कान इधर रख के ना, अख वो उत होती है वो कानून भी देखे मेरे को नवी चीज़ है जी माँ के पेट च सुनी। दूसरी चीज़ और मिल जाती है सुर, तो जिस चीखा मारद तो वो मूँह च सुर आ जाए अल्फाज आ जाए वो चलना फिरना शुरू कर, यह दो चीज़ा तो भाई बर्त अल्लाह दे के भेजता पे तुम उसके बाद उसको जबान पांच मौसीकी के इनग्रीडियंट्स पंज गए और मौसीकी ऐसा सबजैक्ट है जिसे कंपार्ट कोई नहीं, कंपार्ट नहीं आने कि तुम सप्लीमेंट्री दे देना जी उन्हें अगले पेज ये पंजे ही पेपर कट्ठे एक वक्त ही चलते, पंजे पेपर एक वक्त ही चलते। मैं तो कहना उन्होंने वो जैसे असी जो पुरानी किताबा ज्यादा सोचते पे कि फिर सब सुरसा थे कि सबसे पहले सुरसा ना करो। मेरी किताब है सदाए मौसीकी, उस मैं पूरा जिक्र किया क्रिएशन ऑफ द वर्ल्ड के उ कुरान पाक, मैं कुरान नहीं सब पढ़िया, मैं कुरान पढ़े 73 साल की उम्र कि मैं लिखना चाहता था कौन और कौन फैल कौन, और जब हम कौन कहते हैं तो वो हो जाता है। मैंने तुम्हारे लिए बगैर सतूनों के साथ आसमान बनाए और सात तही जमीन की रखी परवरदिगार दी, ते जिन्हें हस्तियों से असं यकीन करना सब उसके बाद पांच ही अरकान ने जे पंच तन वो पंच ने अल्लाह ने बनाए ना असी नहीं बनाए,
ना साढ़ा को मालिक ने जो फैसला किया होगी वो चीज़ हम जिससे टुटती है ना। तो मैं अर्ज कर रहा था कि पांच लीरियो कि सब तो पहले सुर लय तो उन्हें देती हूँ इन उल्टा देंगा कि लय सुर लय ताल सुर उसके बाद कंपोजिशन या पोइट्री पोइटर तो वो बाद आने शायरी सुर लय राग ताल बोल ये पंजा चो मैं बहुत अच्छा गा रहा जी हाँ करके आके गा रहा सुन लग जी वाह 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 तो कहें यार सुना गाना जो गाना सुना लगे तो जो शुरू कर लय जी भी बनती तेरा बोले खबेड़ा अगर वो भी कुछ तो कर वो मैं बजाना की है तो जो सुर भी आ गया है लय भी आ गई है ताल भी आ गई है अगो ट्यून कोई याद ट्यून जहाँ राग कोई जो ट्यून भी याद है तो बोल को बहना बेचारा पता नहीं की करता है ये परवरदिगार की जात का कम है उत्थे ताड़े बोल ते ताड़ी शायरी काम आती है जी सू कह अल्लाह अल्लाह जले शान अल्लाह तू अब याद कर दे बंदे अपने अल्लाह को साढ़े को असं कभी म्यूजिक सारे कहते साढ़ा तो म्यूजिक सारा इबादत है गया इन्होंने पूरा कल्चर पंजाबी जबान दिया की वारा हो लोग दास्तान हो लव लोर जो की सूफिया कराम का जिक्र किया सिर्फ बाबा शाह हुसैन दियाँ काफ़ियाँ दूजे रागों के नाम नहीं लिखे सन बाबा बुले शाह दाफिया के दीवानों के उत्ते भी नाम लिखे सन ख्वाजा हुदीन फरीद गुलाम फरीद साहब के बड़े बड़े इंटलैक्चुअल जोड़े आए लोग उन्होंने सब तो पहला काम की किया है सब तो पहला किया तो रागों के नाम मिटा दौ उन्होंने रागों के नाम नहीं मिटाए उदो नोटेशन से कंपोजिशन से कोई चीज़ा नहीं सर होंगे उन्हें लिखा काफ़ी फलान काफ़ी नंबर 14 राजपूतिया के नाम से वो ट्यून सारे याद होनी सी उस दौर जो भी लोग हैं जी नहीं ग्रंथ में छोड़ दो असं सिर्फ पंजाबी की गल कर रहे ग्रंथ की गल ही कर रहे नहीं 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 गर्म मेरी गल ग्रंथ साढ़े पंजाबी लिखे गए हैं ग्रंथ जोड़े पुराने ग्रंथ है जो वेद तुम कहते हो सब तो पहली है हिंदू दी चार किताबा वो संस्कृत है ग्रंथ तो हूँ कल पे पाते तो बाबा मियां मीर साहब का सारा उन्हें तो अपना बाबा फरीदुद्दीन मसूद शकरगंज अलैर अहमद का 70% तो उन्होंने कलाम शाह तीन या 4% 5% बाबा गुरु नानक देव सब तो पहली काफ़ी बाबा गुरु नानक देव ने लिखी तीन काफ़ी उन्होंने जो ग्रंथ में है शाह हुसैन उन्होंने बाद है उसके बाद तुम देखो उन्होंने काफ़िया लिखी वो बाकी उन्हें गुरुआ शुरू लिखिया तो साढ़े पुराण चो नहीं साढ़े औलिया अगर बाबा फरीदुद्दीन बुद्धा शकरगंज अलैर अहमद का कलामी पाक उन्होंने वो शामिल किया बाकी अपने जो सात गुरु सन उन्होंने नाल ला ला के उन्होंने कर दिता तो वो सारे वाखदा जी का मैसेज एक है ये गल् एक अलग चली जाए तुसी इन्होंने लव लोर भी लिखी है दास्ताना भी लिखी है वह भी लिखी है सूफिया कराम का ताल्लुक अपनी एनएच एनएच ने थीसिस दे विच सब कुछ दिता है शुरतियां भी जिक्र की उदी भी की हालांकि शुरतियां मुरतियां का जिक्र या रागा वागा जिक्र वो एक अलग मसला है वो टैक्निकल मसला है एक अलग ही साडा लेकिन जिते उदी साडी जबान का ताल्लुक है एक बोली कन्वरसेशन साडी जिहड़ी बाहमी जबान का ख्याल वो यार मैं उत्थे गया हुंदा तो एक उस बोली मंजूम तुम कर जाते हो ना वो एवरलास्टिंग हो जाती है उन्होंने फना नहीं होती तुम तारा का भी जिक्र किया शुरती का भी जिक्र किया कोई टॉपिक तुम्हें नहीं छड़िया साड़ी पंजाब मैं पंजाबी हवाले न इतने एक गल हुई थी पंजाबी तो गलबात सूफी मुश्ताक मेरे बड़े प्यारे दोस्त बहुत चे उन्होंने कहा यार तुम म्यूजिक तो किताबा चलो सर भी पता पंजाबी तुम तो पंजाबी जान रहे कि मैं लौन लिया हूँ 800 साल तो अभी लौन दे रहा अभी 800 साल तो लौट दे रहे साडा कोई साडा लौट मेरे तो पुराना लौड़ी है कोई भाई कोई तो कशफुल मजूब हजरत दादा गंज अली अजमेरी साहब फरमाते कि लाहौर के लोग अजीब तरह के शिकारी हैं एक जरूरत गड्डी से बैठ के गाना गाते हैं तो बदमस्त से बदमस्त हरन वो मस्त हो के उसकी आवाज़ पर उसकी गानों के ऊपर
उसकी रानों के ऊपर जाके अपना सर रख देता है और वो गाना सुनाते सुनाते चुपके से उसकी गर्दन पकड़ के तो उसको उसका शिकार कर लेते, वो हलाल कर लेते। ये तुसी देखो कितना वड्डा एदे च काम है। यार इन बंद करो ना ओदे विच उन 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 पकड़ लेते हैं उन्हें चीज़ें ये उन्होंने फरमाया ये पकड़िया पकड़ इसको ले जा उन्होंने बजाय साड़ी पंजाबी जबान जो पंजाब ने दिता है यह एक ताड़ी खिदमत अर्ज करा एक कॉन्सैप्ट है अपने बच्चे सैफ थीसिस कराया ठुकरी के उत्ते खान साहब जी बड़े अदम ताड़ी नजर ही गल मेरे भाव छोटे अल्लाह ताली जिंदगी रखे ठुमरी साड़ी देन हैगी इंडिया चो किसी जगह की नहीं है सिर्फ पंजाब की ताडे इस पंजाब की जिसे असी रह रहे मैं कसूर उन्होंने इंडियन की मेलोडिक हिस्सी बदल सुटी गल जबान के हवाले चल रही है कि पंजाबी का असर की है मौसीकी रिश्ता की है गल ऐसे रखी थी साढ़िया तो मुल्तानी काफ़ी गई पंजाबी काफ़ी गई सिंधी काफ़ी गई जी क्लासीकल म्यूजिक की फॉर्म बनिया ते जेड़े असातज़ा पुराने ना तुसी सो ना मैं सो सॉरी जिन्हें लोग असी नहीं सकते उत्थे पुराने असातज़ा जेड़े इन्हां दे बुजुर्ग उन्हां दे बुजुर्ग उन्हां दे बुजुर्ग उन्होंने जो कहा है कि जहाँ पर ख्याल गायक की तैयारी ख़त्म हो जाती है वहाँ से टप्पा गायकी का आगाज होता है। मेरी किताब है पंजाब की क्लासिकी मौसीकी को टप्पा उसके छोटी जी किताब है लिखे में सब तो पहला हमला पंजाब तो मियाँ गुलाम नबी छोरी साहब साढ़े कसूर चो सिख के गए हैं कसूर के लोग जो दिल्ली कराने तो वो धवला कराना फलाना नहीं उसकी सब की बुनियाद कसूर है हिस्टोरिकल थोड़ी जी नहीं बैकग्राउंड थोड़ी जी नहीं कि इन जिन्हें भी पाकिस्तान के बच्चे इस कंबाइंड इंडिया जरा जिन्हें भी हमलावर आए या ईरान तो आए या अफगानिस्तान चो आए को गुजराने कहीं नहीं आ गया कोई बंदा आ गया कोई कराची नहीं आ गया वो बंदा कि नहीं आया इतों के लोग सन तो उन्होंने सब तो पहला हमला जो सन गुलाम नबी छोरी तैयार हो जाए उन्होंने बात तैयारी बहुत सी रेत बड़ी सी तो मोहम्मद शाह रंगीले से मरण के बाद चले गए मोहम्मद शाह रंगीला मरिया तो सारे लोग रियासत उस पर चले गए सब तो पहला हमला लखनऊ चो है वो लखनऊ से उर्दू स्पीकिंग जो पंजाबी ढगे कहें तो बेवकूफ कहें वो हमला ताली नजर कर रहे डॉक्टर साहब वो हमला यहोजा सी कि लोग मजबूर हो गए पंजाबी टप्पे की बुनियाद हैगी है कि वह पंजाबी ही होना मैं किताब देखे मैं सत्सत जबाना का मुरकब टप्पे भी जेडे उस्ताद ने बनाए वो महफूज किए किताब लिखन का मतलब लोगों को गाना गाना तो जिन्हें गाना उन्हें गाना है जिसे नसीबा चला जा करें लेकिन वो कवायद और जवाबत असूल हिस्ट्री पाबंद हो जाती है कि यार ए पहले होंदा रहा कलामे पाक भी परवरदिगार दी ज़ात ने तीन एडिशन उतारे ने पहले हज़रत मूसा ते तौरात उतारी हज़रत दाऊद अलैहि सलाम ते ज़बूर उतारे हज़रत ईसा ते अंजील उतारी ते फाइनल एडिशन जिहड़ा है जिहड़ा पूरी दुनिया वास्ते है जिहनू अज तक चैलेंज हो ही नहीं सके कलामे इलाही तो नबी अकरीम का खुतबा भी एक है लोगों तुम गवाह रहना आज मैंने अल्लाह का दीन मुकम्मल कर दिया है और तुम्हारे दरमियान अल्लाह की किताब छोड़े जा रहा हूँ वो भी कहता गल सुनो मियाँ तेईस साल तीन महीने दिया ने जिन मैं तुम दसिया सुन लिया ना तुम मैं दस पहले पैगाम भाई अगली बार मैं नहीं होना अस्सलाम वालेकुम हुण तुसीं जाणो ते तुहाडा काम जाणे बाकायदा ते अल्लाह ताला दी ज़ात ते जिम्मेदारी उहदी लिखी असीं मर जाणा है असी मर जाने हरफ नहीं मरेगा डॉक्टर साहब जो तुम लिख दिता है ना इन्हें नहीं मरना ये ऐना जिन्हें जिते भी हरफ कभी नहीं मरता हरफ जिंदा रहा तुम बहुत वड्डा काम किया है और पंजाब का वो यार पंजाब है तो पंजाबी है पंजाबी है तो पंजाब है 70 जबाना
पंजाबी जुबान ने दुनिया को मुतासर किया है। और जिनी खूबसूरत मैं जाने से सारे हूँ संस्कृत की हिंदी की मंदी शाह है जी को म्यूजिक यार एक बोली सन समझ ही नहीं आती तो असं की गावे मेरे उसका जिन्हें रसीव करे अस्ताई दे एक एक बोल का तर्जमा मैं उन्होंने लिखे है कि जी का की मतलब है अद्धी हिंदी से मैं मुंजा गई थी संस्कृत बोल अद्धी ओदे बाद जिस मैं पंजाबी एक फेस्टिवल गाया उन्हें कहा जो तुम गा जी मैं तो कसूर घराने का बंदा है इंडियन किसी घराने का मेरे को ताल्लुक नहीं है मैं पाकिस्तानी हूँ पाकिस्तानी हिस्ट्री चो पुट गए गलो लोगों को पता ही नहीं है उन्होंने क्योंकि कैपिटल सी उदो दिल्ली वो जेडे उ लाहौर के वाघा से टप्पण ही नहीं दिता साढ़े पास के किसी बंद दो बंदे टोटल गए उदों के दुबई कुवैत बड़े गुलाम अली खान के वाल साहब उस्ताद बड़े गुलाम अली खान साहब खुदा उन्होंने नसीब करे तो उन्होंने चाचा जान उस्ताद काले खान साहब पटियाले गए पटियाले इन्होंने बुजुर्गों से जाके शागिर्द हो गए बाद उ ही रह पूरा इंडिया नहीं फिर सके सिवाय बड़े गुलाम अली खान साहब के उठे ही मुरादाबाद जाते हैं मर गए अली बख्तान जम्मू चले गए उधर तो उन्होंने लोगों ने एक नाम किया अपने काम तो पंजाबी म्यूजिक का मैं सुनाई बंदिशा क्योंकि उत्थे जो कुछ ऐसिया अदारे है जेडे फेस्टिवल एक बार आर्टिस्ट बुलाने दूजी बार नहीं बुलाने वो भावें जो मर्जी होने बुलाना मैं जिस वे गया तो फिर देखा कुछ नहीं आया मैं पंजाबी दस्ताइया कुछ मेरे उस्ताद साहब ने छोटे गुलाम अली खान खुदा करी रहमत करी मेरे उस्ताद जी फिर उन्होंने याद कराई वो छुट्टियाँ जाके तुम यकीन करो ला इला इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल अल्लाह कलमा पढ़ के तन्ने कह रहे हैं जिससे फेस्टिवल मुके है तो एक बच्चा जहा बड़ा खूबसूरत जहा बच्चा एडा को मेरे पैर डिगन लगा तो मैं चुके और माँ सी कोई साउथ इंडियन उन्हें कहा आपने छेड़े जो करता बच्चे को वो बच्चे की 12-13 साल की उम्र बोलता नहीं सी कहती आपका संगीत सुन के इसने पहली दफ़ा इस मुझे माँ को कहा है इसने मामा कहा और खुदा जी का फिर पंजाबी जस्ताई सुना रहे सन पंजाबी जस्ताई सुना रहे सन उन्हें कहती मुझे भाषा नहीं समझ आई आपकी कि ये भाषा कौन कह लगे मेरे दिल में उतर गई मैंने कहा ये तो मुझे उस्तादों ने जो मुझे बताया है मेरा बाप दादा कौन गाता था तो मैं तो जिनका गा रहा हूँ उन्हीं की वजह से कमा रहा हूँ मैं बुजुर्ग माँ उन्हीं की वजह से बदला ने मुझे पैदा किया तो डॉक्टर साहब ये काम तुम सारी रिवायात सारिया ट्रेडिशन सारिया गल्लां उहदे कलमबद्ध वाजा किताबां वाजा लै के नहीं गाउंदियां लेकिन किताब तुहानूं गाउण दा तरीका दस्स कि यार तुसीं इंज करना है पूरी दुनिया ने जो ताडी पंजाबी जबान की अहमियत मैं दस रहा 70 जबाना जो मुतासर हुई तो क्यों हुई खान साहब जी उन्हें फरमा रहे सन कि साडा पंजाबी म्यूजिक वो साडा पंजाबी दुनिया का सब तो रिच तरीन म्यूजिक है जिथे जिथे मैं गाया अल्लाह ने जो तौफीक दी मेरा कोई कमाल नहीं सब कमाल मेरे साथ कराम है जिन्होंने मैं बख्शिया अपना पुत्र समझे अपने बच्चे बखल दसी हर लोगों ने जगह की तो यार तू की कर मैं क्या तो कई सौ साल पहले हो चुका है जेड़ा मैं काम कर लिया सिर्फ उन्हें मैं कर लिया कि मैं उन्हें संभाल लिया 3000 के करीब पंजाबी की बंदिश मैं अपनी सेवकारी अलग थी और अनकॉमन ज्यादा थी सूफी साहब लगे तुम पंजाबी गीत है मैं क्या तुम इन बंद को बैठे हो तुम पता है खाली शायरी शेर शायरी कर रहे हैं शेर शाह और भी कम है जमाने में मुहब्बत के सिवा जोड़ा मैं कम किया वो 3000 शायरी की बंदिश मैं तो नहीं नाल लैके जा रही जो मेरे उस्ताद मैंने दस गए जो काम कर रहे मैं उनका विरसा ए मौजूदा नसल से सपुरद कर रही हूँ कि तुम कहना बुजुर्ग माँ ने गलत की यार ठीक तो कर लो जी वो जो भाजी थाली ची कुछ नहीं है तो गल कहे चलेगी तो मेरी ये कोशिश है डॉक्टर साहब तुम बहुत अच्छा काम किया ये मैं तुम यानी मेरे को अल्फाज नहीं कि तुम मुबारकबाद पेश करने वास्ते कि असी मारीे मां बोली अपनी
ਅਸੀਂ ਕਾਤਲਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਨੇ, ਖੁਦ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਇੰਪੋਰਟਡ ਜ਼ਬਾਨ ਲੈ ਲਈ, ਉਰਦੂ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਜ਼ਬਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਉਹ ਸਿੱਖ ਜਿਹੜੇ ਗੱਲ ਪੰਜਾਬੀ, ਮੈਂ ਕਹੋ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਗੋਕੇ, ਤੁਸੀਂ ਗੋਕੀ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੇ ਹੋ, ਅਸੀਂ ਮਾਝੇ ਦੇ ਲੋਕ ਹਾਂ। ਤੇ ਆਹ ਬਦਲ ਜਮਾਨ ਆਉਂਦਾ ਵੀ ਟਾਲੀ ਬੋਲੇ ਤਾਂ ਪਿੱਛੋਂ ਤਾਂ ਖੱਚ ਖਿੱਚ ਕੇ ਡਾਂਸ ਮਾਰ ਇੱਥੇ ਹੀ ਤੈਅ ਕਰਦੇ ਨੂੰ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਆ ਗਿਆ ਨਸੋ ਜਿੰਨਾ ਨੱਸਣਾ ਹੀ, ਅਤੇ ਜਿਹਨੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਬੁਲਾ ਲਿਆ ਤਾਂ ਲਾ ਦਿਆਂ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਹਿੰਦਾ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਪਿੱਛੋਂ ਗੋਲੀ ਨਾ ਮਾਰੀ, ਗੋਲੀ ਮਾਰੀ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਮਾਰੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਡਾ ਇੰਨਾ ਫਰਕ ਹੈਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਪਿੱਛੋਂ ਵਾਰ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਅਸੀਂ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਕੇ ਵਾਰ ਕਰਦੇ। ਅਸੀਂ ਮਾਝੇ ਦੇ ਲੋਕ ਹਾਂ, ਗੋਕੀ ਪੰਜਾਬੀ ਨਹੀਂ ਜੀ ਸਾਡੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਹਰ ਵਾਰ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਹਿੰਦੀ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਬੋਲਦੇ ਹੋ, ਸਮੱਸਿਆ ਸਾਡਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਵਕਤ ਪੈ ਗਿਆ, ਉਹ ਤੇਰੇ ਵਕਤ ਕੀ, ਉਹ ਗੱਲ ਤਾਂ ਦੱਸ, ਕਿਹੜੀ ਗੁੰਝਲ ਪਈ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਕਿੰਨੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਪੰਜਾਬੀ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਨਾ, ਪੰਜਾਬੀ ਜੈਸੀ ਬਿਹਤਰੀਨ ਜ਼ਬਾਨ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਹੈਗੀ ਕੋਈ, ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਿੱਤੀ ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ਬਾਨ ਦੀ, ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਕੇ ਪੈਟਰੀਓਟਿਜ਼ਮ ਪਾ ਲਿਆ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਉਰਦੂ ਬੋਲੀ ਜੀ, ਘਰ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਬੱਚੇ ਮਾਣ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ। ਮੁਝੇ ਤਾਂ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕਿਆ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ, ਹਮਾਰੀ ਸਮਝ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸੀ ਗਈ, ਅਤੇ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਲਾਹੌਰੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦੇ ਹੋ, ਦੇਸ਼ ਤਾਂ ਲਾਹੌਰ ਜਾਈ, ਬਚ ਕਰ ਹੀ ਹੈ ਤੂੰ। ਅਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਊਥ ਪੰਜਾਬ ਵੀ ਚਲੇ ਗਏ, ਉੱਥੇ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਦੀਆਂ ਗਾਹਾਂ ਨੂੰ ਸਵਾਗਤ ਹੁੰਦਾ। ਮੈਂ ਰਿਹਾ 6 ਸਾਲ ਉੱਥੇ ਪੋਸਟਿੰਗ ਮਿਲੀ ਡੇਰਾ ਦੀ, ਉੱਥੇ ਸਹਿ ਗਈ, ਉਹ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲ ਜਿੱਥੇ ਹੀ ਸਾਹਿਬ ਸਹੀ ਤੂੰ ਸਦਾ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਮਾਂ ਕੀ ਹੋਏ ਚਾਹ ਕਰਾਂ ਸਹੀ ਨੰਬਰ, ਅਤੇ ਇੰਜ ਐਸਾ ਚਾਹ ਕਰਾਂ ਇੱਥੇ ਰੱਖਦੇ। ਉਹਨੇ ਮਾਂ ਭੈਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਨਾਲ ਛੋਟਾ ਪੰਜਾਬੀ ਆਈ, ਪੰਜਾਬੀ ਆਈ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ 'ਚ ਪੰਜਾਬੀ ਲੈ ਕੇ ਰੂ। ਮੈਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਲਿਖੀਆਂ, 13-14 ਕਿਤਾਬਾਂ ਮੈਂ ਲਿਖੀਆਂ, 7ਵੀਂ ਦੀ ਚੜ੍ਹੀ ਮਿਊਜ਼ਿਕ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਤੂੰ, ਉਹ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ 2004 ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਮੇਰੇ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਆਈ ਹੈ, ਜਿਹਦਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਜਵਾਬ ਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਲੈਣ ਦਿਓ, ਇਹ ਵੀ ਲੈਣ ਦਿਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ 10 ਰੁਪਏ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਮੈਂ ਢਿੱਡ 'ਤੇ ਛੁਰੀ ਚਲਾ ਦਿੰਦਾ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਖਾਣੇ। ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਪੈਸੇ ਕੱਢ ਕੇ ਮੈਂ ਕਿਤਾਬ ਛਾਪਣੀ, ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਛਾਪੋਗੇ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਕਿਤਾਬ ਨਹੀਂ ਛਾਪ ਸਕਦੀ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ 2004 ਦੇ ਬਾਅਦ ਤਬਲਾ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਛਾਪੀ ਕਿਤਾਬ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਮੇਰੀ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਗੋਲੀ ਹੀ ਦਿੱਤੀ। ਤੁਸੀਂ ਜਿਹਨਾਂ ਜਿਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਿਡ ਛਾਪੀਓ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛ ਕਰ ਗਏ, ਤੁਸੀਂ ਫਿਲਮੀ ਗੀਤਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਛਾਪ ਦਿੱਤੀ ਜਿਹਦੀ ਹਿਸਟੋਰੀਕਲ ਕੋਈ ਵੈਲਿਊ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਦਾ। ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਜਿੰਨਾ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖੀ ਕਿ ਜੀ ਉਹ ਫਲਾਣਾ ਗਾਣਾ ਕਿਹਦੀ ਬਣਿਆ ਜੀ, ਉਹਨੇ ਰੋਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਕਿਤਾਬਾਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਸਾਡੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੋਤੇ ਅਤੇ ਕੋਲ ਦੀ ਪਛਾਣ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਤਾਬ ਛਾਪੀ ਹੈ, ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪੈਸੇ ਨਾਲ ਕਿਤਾਬ ਛਾਪੀ ਆਪ। ਮੈਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਛਾਪੀਆਂ ਆਪਣੀ, ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਕਰਨ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਦ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਇਹ ਕੁੱਤੇ ਦੀ ਅੱਡੀ ਵਾਲਾ ਸਵਾ ਦੇ ਗਏ, ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਮਰਨਾ ਕੰਮ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਦੇ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ, ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਕਿਤਾਬ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖੀ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਯਾਰ ਰੱਖੋ ਜੀ ਐਡਾ ਦਿਲ ਯਾਰ ਰੱਖ, ਪਹਿਲਾ ਬੰਦਾ ਦੇਖੋ ਕਿ ਬੰਦੇ ਕਿਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਕਿ ਯਾਰ ਮੈਂ 5 ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੈਨੂਨ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਘੱਟ ਕੀਮਤ 'ਤੇ ਕਿਉਂ ਚਾਹੀਦੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਘੱਟ ਪੈਸੇ ਬਚਾਏ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਅੱਗੋਂ ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕੋਲ ਕਿਤਾਬਾਂ ਖਰੀਦ ਲੈਣੀਆਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਆਪਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਮਿਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਕੰਮ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਇਸ ਅੱਛੇ ਕੰਮ ਦੀਆਂ, ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਬਿਹਤਰੀਨ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖੀ ਹੈ। ਅੱਛੇ ਕੋਈ ਸੱਜਣ ਬੇਲੀ ਅਗਰ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਦਬੰਦਾ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਸਲਾਹ ਮਸ਼ਵਰੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਚੰਗੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡਾ ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਗੱਲਾਂ ਛੱਡੋ, ਮੈਂ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡਾ ਹਵਾਲਾ ਦੇਣਾ ਫਖਰ ਨਾਲ, ਉਹਦਾ ਇਹ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਗਾ ਉਹ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਊਜ਼ਿਕ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦਾ ਮੈਂ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਦਾ ਬੜਾ ਫੁੱਫੜ ਹੈਗਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਨਾ ਉਹਦਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਨਾ ਜੰਮਦਾ, ਉਹ ਮੈਂ ਨਾ ਜੰਮਦੀ ਤੂੰ ਤੂੰ ਵਿਆਹ ਕਿਤੇ ਨਾ ਜਾਂਦਾ। ਗੱਲ ਹੈਗਾ ਕਿ ਉਹਦੇ 'ਚ ਮੇਰੀ ਵਡਿਆਈ ਬਣਦੀ, ਕੋਈ ਯਾਰ ਬਜ਼ੁਰਗ ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ 7 ਤੱਕ ਵੀ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ, ਉਹ ਯਾਰ ਇੰਨੇ ਵਧੇ, ਉਹਦੇ ਮੇਰਾ ਵਜ਼ਨ ਵੱਧਦਾ। ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਯਾਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡਾਂ ਨਹੀਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਗਵਾ ਕਰਕੇ ਲੈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਮੈਂ ਤਾਬਿਆ ਦੱਸ ਦੇਖੋ ਗੱਲ ਸੁਣੋ,
ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇਲਮ ਇੰਨੇ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਛੱਡ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਇਲਮ ਦੋਸਤ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿਓ, ਤੁਸੀਂ ਇਲਮ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਉਹ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈਗੀ। ਔਰ ਬਹੁਤ ਉਮਦਾ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਕਿਤਾਬ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖੀ ਹੈ। ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੋਕ ਦਾਸਤਾਨਾਂ ਨੂੰ, ਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਕੌਣ ਜਾਣਦਾ ਪਿਆ, ਗੀਤਾਂ ਨੂੰ ਕੌਣ ਜਾਣਦਾ ਪਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਸਿਨਫਾਂ ਬਮੈਂ ਉਸ ਸ਼ਾਇਰੀ ਦੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਿਫੂਜ ਕਰਦੀ ਨੂੰ। ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ, ਔਰ ਬਸ ਅੱਲਾਹ ਅਗਰ ਇੱਕ ਜ਼ੋਰ ਕਲਮ ਔਰ ਦਿਆਦਾ ਤਾਂ ਲਿਖਦੇ ਜਾਓ, ਜੋ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਗਰੀਬਾ ਇੱਕ ਮਕੂਲ ਹੈ, ਬੜੀ ਬਾਤ ਉਹਦੇ ਨਾਂ ਦਾ, ਲੈਟ ਦ ਬਾਰਟੀ ਡੋਗਸ ਬਾਰਕ, ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹ ਬੱਚੇ ਨੂੰ। ਔਰ ਸਿਰਫ ਸ਼ਬਦ ਮੇਰੀ ਵੱਲੋਂ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਕਿ ਤੂੰ ਕੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨੋਟਿਸ ਭਿਜਵਾਉਂਦਾ, ਪੁੱਤਰ ਤੁਸੀਂ ਮੁਕੱਦਮੇ ਦੇ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਦੇਖੇ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੁਕੱਦਮਾ ਤੇਰੇ 'ਤੇ ਪੈ ਗਿਆ ਤੇਰੇ 'ਤੇ ਇੰਨੇ ਮੁਕੱਦਮੇ ਪਏ, ਤੂੰ ਸਾਹ ਲੈਣ ਜੋਗਾ ਨਾ, ਕਿਆ ਪੀਤੀ ਔਰ ਕਿਆ ਭੇਜੀਗਾ ਸ਼ੋਰਬਾ ਬਜ਼ੁਰਗ। ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਨਹੀਂ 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 ਦੇਖੋ ਪੁੱਤਰ ਸੁਣੋ, ਯੂ ਬਿਲੋਂਗ ਟੂ ਦੈਟ ਡਾਇਨੈਸਟੀ, ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਖਾਨਦਾਨ ਤੋਂ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਇਹਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਪੂਜਣਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹੀ ਆਦਮੀ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਦੇਣਾ। ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਬੜੇ ਗੁਲਾਮ ਅਲੀ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਜਬ ਮੇਰੇ ਬਾਪ ਕੋ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨਾ ਤਾਂ ਉਨਕੋ ਟੱਟੀਆਂ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਸੀ। ਦੈਟ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਮਚ ਆਨ ਦਾ ਰਿਕਾਰਡ, ਤੁਸੀਂ ਖੋਲੋ ਇੰਟਰਨੈਟ ਖੋਲੋ ਪੜ੍ਹ ਲਵੋ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਰ ਕੇ ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਗਾਣਾ ਕੋ ਸੁਣਦਾ, ਉਹ ਮਦਨ ਮੋਹਨ ਦਾ ਗਾਣਾ ਤੂੰ ਗਾ ਕੇ ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰਾ ਗਾਣਾ ਹੈ, ਉਹ ਯਾਰ ਮਦਨ ਮੋਹਨ ਦਾ ਹੈਗਾ, ਗਾਣ ਨਾਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਐਡਾ ਕਰ, ਗਾਣੇ ਨੂੰ ਖੌਫ ਨਾ ਖਾਣਾ, ਖੌਫ ਨਾ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਹੈਗੀ ਅਤੇ ਲੜਾਈ ਦੀ ਹੈਗੀ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਬੈਠ ਸਨ ਉਸਤਾਦ ਵੱਡੇ ਭਰਾ ਉਸਤਾਦ ਫਤਿਹ ਅਲੀ ਖਾਨ, ਮੇਰੇ ਸੱਕੇ ਵੱਡੇ ਭਰਾਵਾਂ ਕੋਲ ਵੀ ਆਸਨ, ਉਸਤਾਦ ਅਮਾਨ ਅਲੀ ਖਾਨ ਦਾ, ਅਵਾਨਤ ਅਲੀ ਖਾਨ ਦਾ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਆਵਾਜ਼ ਸੀ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁਣ ਸਰ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਐਡੀ ਐਡੀ ਮੋਟੀ ਤੇਰੀ ਲਾਲ ਡੋਰੇ ਵਾਲੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਅੱਖ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਜੀ ਤੈਨੂੰ ਮੂੰਹ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਆਵਾਜ਼ ਨੇ, ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਸੀ ਮੇਰੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਬਹੁਤ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵਾਲਦਾ ਦੇ ਹੱਥ ਦਾ ਪੱਕਾ ਆ ਖਾਣਾ, ਮੈਂ ਖੁਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਖਵਾਇਆ। ਫਤਿਹ ਅਲੀ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਆਇਆ ਬਦਲ ਬੋਤਲ ਲੈ ਗਿਆ, ਉਹ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਸਰਮਾਇਆ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਲੋਕ। ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਤੂੰ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਅਮਾਨਤ ਅਲੀ ਖਾਨ ਨੇ ਪੂਰੇ ਦੰਦ ਸਾਫ਼ ਕਰਵਾ ਉਹ ਸਾਫ਼ ਕਰਵਾ ਲਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਤੂੰ, ਅਤੇ ਇਹ ਅੱਛੇ ਲੋਕ ਹੈਗੇ, ਇਹ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਲੋਕ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਉਹ ਖਾਸੇ ਸਾਡੇ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਦੰਦ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਅਕਸਰ ਕਿ ਹੈ ਗਨੀਮਤ, ਹੈ ਗਨੀਮਤ ਕਿ ਸਿਸਰ 'ਤੇ ਹੈ ਅਭੀ ਚੰਦ ਚਰਾ, ਹੈ ਗਨੀਮਤ ਕਿ ਸਿਸਰ 'ਤੇ ਹੈ ਅਭੀ ਚੰਦ ਚਰਾ, ਬੰਦ ਹੋਤੇ ਹੋ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸੇ ਕਿਆ ਚਾਹਤੇ ਹੋ। ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਡੱਬੀਆਂ 'ਚ ਬੰਦ ਕਰ ਲਓ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਇਹ ਉਹ ਹੀਰੇ ਗਏ ਜਿਹੜੇ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਲੱਭਣੇ। ਅਤੇ ਆਈ ਐਮ ਪ੍ਰਾਊਡ ਆਫ ਦੈਮ ਕਿ ਮੈਂ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਦਾਦੇ ਦੇ ਨਾਲ ਗਾਉਂਦਾ, ਮਤਲਬ ਬੜਾ ਕੁਤੂਹਲ ਹੈ, ਮੈਂ ਭੁਚਾਲ ਲਿਆ ਅੱਜ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਕਿ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਦਾਦਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉੱਚਾ ਸਮਾਂ, ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੋਤਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਗਾਣੇ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੋਤਰੇ ਉਹ ਵੀ ਮੇਰੀ ਔਲਾਦ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਅਦਬ ਪਹਿਲਾ ਕਰੀਨਾ ਹੈ ਮੁਹੱਬਤ ਕੇ ਕਰੀਨੋ ਮੇਂ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੋ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਅਹਿਸਾਨ ਕੀਤਾ, ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕੀਤਾ, ਜਿਉਂਦੇ ਰਹੋ ਤਾਂ ਖੁਸ਼ ਰਹੋ, ਯਾਰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਪੈਣੀ ਚੰਗੀ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਮਾਫ਼ੀ ਦੇ ਦਿੰਦਾ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜਨਾਬ ਉਸਤਾਦ ਬਦਰੁਜ਼ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਆਪਣੇ ਖਿਆਲਾਂ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤੀਆਂ। ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਹੀ ਗੁਣੀ ਗਿਆਨੀ ਹਸਤੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖਦੀਆਂ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਘਰਾਨਿਆਂ ਦੇ ਵੱਡੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਇਸ ਤਕਰੀਬ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਹੁਸਨ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਨੇ ਔਰ ਇਸ ਕਿਤਾਬ 'ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਿਰ ਪਿਲਾਕ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਉਂਦੇ ਵਾਸਤੇ ਰਹੋ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਇਖਤਤਾਮ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਚਾਹ ਦਾ ਬੰਦੋਬਸਤ ਬਾਹਰ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਜਿਉਂਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਰੱਬ ਰੱਖਾ ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਮਿਲੀ।